देख के हो जय श्री राम। आप सब स्वागत है। जय श्री राम। आप सबसे निवेदन है कि अपना माइक जो है आप म्यूट कर लीजिए, अपने आप को म्यूट कर लीजिए,
हम एक दो मिनट रुक रहे हैं क्योंकि और कुछ लोग हैं जो हमसे जुड़ने वाले हैं। तो देर न करते हुए अब हम शुरू करेंगे। आप सबको एक बार फिर से जय सियाराम। प्रसिद्ध राम भक्त कथाकार कथावाचक विद्वान लेखक पत्रकार और रामायण सेंटर के अध्यक्ष पंडित राजेंद्र अरुण ओएसटी को आज श्रद्धांजलि देने हेतु आप सब हमसे जुड़े हुए हैं। इसके लिए मैं आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आप सबको मेरा प्रणाम। आज के इस श्रद्धांजलि सभा में मॉरिशस के कई संस्थान जो कि सामाजिक सांस्कृतिक और धार्मिक कामों में लगे रहते हैं उनके प्रतिनिधि और उनके करीबी मित्र हमारे साथ उपस्थित हैं, तो मैं उन सब का विशेष रूप से स्वागत करता हूं। निसंदेह रामचरितमानस के कथाकारों में श्री राजेंद्र अरुण जी का अपना स्थान था। पंडित जी का जन्म 19 जुलाई 1945 को भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के फैजाबाद जिले में हुआ था और इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए करने के बाद वे पत्रकार के रूप में एक कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में मॉरिशस आए हुए थे और वहीं से उनका और मॉरिशस का नाता जुड़ा। एक कुशल कथावाचक के अलावा अरुण जी एक कवि एवं गीतकार भी थे, तो आइए आज के इस कार्यक्रम को उन्हीं के द्वारा लिखे गए राम संदेश भजन से करें, जिसे प्रस्तुत करेंगे सूर्य उदय रामायण मंडली और रामदूत रामायण मंडली। Yeah.
Oh, okay.
रामायण पर न्यारा है, इस पर सीता राम चले हैं, हर मानव को प्यारा है, हर मानव को प्यारा है। सूर्योदय रामायण मंडली और रामदूत रामायण मंडली का बहुत बहुत धन्यवाद। गुरु जी द्वारा लिखी गई राम संदेश जो भजन है, मॉरिशस के सभी रामायण मंडली जो हैं सब लोग इस भजन को भली भांति जानते हैं और जहां भी रामायण पाठ होता है राम संदेश अवश्य करते हैं। आज यहां पर बोलने वालों की सूची बहुत लंबी है तो हम देर न करते हुए मैं आग्रह करूंगा रामायण सेंटर के सेक्रेटरी श्री मोहन लाल गंगू जी से कि वे आप सबके स्वागत में दो शब्द कहें। जय श्री राम। इन मेमोरी ऑफ लेट पंडित श्री अरुण जी ओएसके, आई विश टू थैंक all ladies and gentlemen who are present here to pay tribute to the great person in the above name, commonly known to most of us as Guruji. Thanks also to the two organizations who conducted Shraddhanjali last week, namely the Vaishik Hindi Parivar and the ARSP together with the Ramayana Bharat. So many of you are aware of the different life stories of this great man. Personally, I have known Guruji, Rajendra Arunji, since the 80s, who have invited him to perform Ramkatha every year during Ram Navami in Rosebud, a village in the southeast of Mauritius. Since then, a relationship has been built. One important aspect that I want to point out here that made him unique was how he would wrap up the Ramayana and gift it to the audience. One more noteworthy thing to bear in mind is that at that time, while he was conducting Ramkatha, he was also the director of public relations of a big company. Thus, whenever we were offering him a dakshina as a token for his Ramkatha, he would categorically refuse the money, claiming that as long as he is having a decent work and a decent salary, he is not going to take any money to do the work of Lord Ram. Another milestone in his life was in 2001, with the enactment of the Ramayana Center Act in the Parliament of Mauritius, which paved the way for the setting up of the Ramayana Center and the Ram Mandir in Mauritius. This is something unique in the Indian diaspora. Everyone knows the story behind the Ramayana Center now. None other than Pandit Sri Rajendra Arun was the man behind this great monument and heritage. I wish to seize this opportunity to point out that through his personal endeavors, he has created different support groups in different corners of the world, like Bharat, the United Kingdom, South Africa, Canada, Holland, Fiji, Malaysia, Thailand, just to mention a few. On behalf of the Ramayana Center family, I would like to present my sincere tribute to Pandit Rajendra Arunji and his family. May he shines as a bright star wherever he is. As we used to say, no man is complete without his better half. I would fail if I do not mention that behind the success of Sri Rajendra Arunji, there has always been the presence of Dr. Srimati Vinu Arunji by his side, together with his two sons, Anurag and Abhishek. To end, with his departure, we have lost a gem in the name of late Pandit Arunji, the ambassador of the Ramayana. Thank you. Om Shanti, Jai Shri Ram.
थैंक यू वेरी मच गंगू जी. और मैं आपके साथ जुड़ते हुए डॉक्टर मिस्टर अरुण और उनके परिवार को बहुत बहुत सहानुभूति प्रकट करता हूं. और ये पूरा जो आज का कार्यक्रम है उन्हीं के परिवार को समर्पित है. और इसी दिशा में मैं अब आज के हमारे जो अगले वक्ता हैं डॉक्टर मिसेज वर्षा डिसेसर दुलवा जी से निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी का लिखा हुआ एक गीत प्रस्तुत करेंगी और साथ ही दो शब्द कहेंगी. डॉक्टर वर्षा रानी डिसेसर. बहुत धन्यवाद प्रकाश जी. प्रणाम सभी को. जय श्री राम. यह मेरे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है कि इस कार्यक्रम में मुझे अपने दो शब्द प्रस्तुत करने का अवसर आपने प्रदान किया. लेकिन खेद इस बात का है कि पंडित अरुण जी के जाने के बाद संदर्भ थोड़ा इमोशनल है और उनके जाने के बाद उनके अनुपस्थिति में मुझे ये शब्द दो शब्द कहने का स्वअवसर प्राप्त हो रहा है. उनके रहते रहते में मैं नहीं कह पाई उनसे कई बातें. लेकिन आज जो भी एक दो शब्द आपके सामने प्रस्तुत करूंगी ये मेरी दिल की बात है. मैं अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली मानती हूँ कि मेरा जन्म एक सत्संगी परिवार में हुआ और मेरी परवरिश ह्यूमन सर्विसेज जैसी संस्था में हुई जहाँ कई महान आत्माओं का से मेरा साक्षात्कार हुआ जिनमें से एक नाम है पंडित राजेंद्र अरुण जी का. उनको मैं अरुण चाचा जी बुलाती थी हमेशा. और कई वर्षों तक मॉरिशस के गांव-गांव में उन्होंने राम का प्रचार प्रसार किया है और उन कथाओं को सुनकर मैं बड़ी हुई हूँ. मेरा बचपन गुजरा है. छोटी उम्र में जब भी हम अरुण चाचा जी की कथा सुनने जाते तो शायद कई बार रामायण के जो गूढ़ तत्व हैं उनको समझने की क्षमता नहीं थी मुझ में. मैं समझ नहीं पाती थी. लेकिन अरुण चाचा जी का जो की जो कथा बांचने का जो एक अंदाज था उससे मैं बहुत ही प्रभावित रही. खैर उनके बारे में क्या कहना, उनका तो जीवन ही राम को समर्पित था. कई दशकों तक MBC के रेडियो चैनल पर उनके राम कथा पर आधारित उनके साप्ताहिक कार्यक्रम चलते रहे, ये तो सभी को पता है. और इसके साथ साथ राम कथा पर आधारित कई पुस्तकें छपी उनकी. उनमें से एक पुस्तक का जो विमोचन हुआ था हरी कथा अनंता, इस पुस्तक का विमोचन पोर्ट्रीज के आर्य सभा में हुआ था 80 के दशक में. मैं काफी छोटी लेकिन मुझे बहुत अच्छी तरह से इस कार्यक्रम के बारे में के बारे में याद है. ज्यादातर लोग अरुण चाचा जी को कथाकार के रूप में जानते हैं, मानते हैं. लेकिन शायद कम लोगों को पता है कि अरुण चाचा जी बहुत अच्छे गीतकार थे और कवि भी थे. उन्होंने कई गीतों का कविताओं की रचना की हुई है. उदाहरण के तौर पर 1990s के लगभग उन्होंने एक एल्बम के लिए कुछ गीत लिखे थे जो ज्यादातर रोमांटिक थे और उन गीतों को संगीतबद्ध किया था स्वर्गीय इंद्रदत्त धीरपुर जी ने, जिनका लगभग 3 हफ्ते पहले देहांत हुआ. और उसमें से एक गीत जो है मैं गुनगुनाना चाहूंगी, सॉरी, जस्ट बताने के लिए कि राम भक्तिमय गीतों के साथ साथ वे रोमांटिक गीत भी बहुत खूबी से लिखते थे. उनमें से एक गीत संगीता धीरपुर का गाया हुआ है, उनमें से ये गीत एक है. मंद बहो मंद बहो ओ रे पवन प्रीतम से आज होगा मिलन. धीर धरो ओ रे पवन प्रीतम से आज होगा मिलन.
इसके साथ साथ हिंदी भाषा पर आधारित एक उन्होंने बहुत अच्छी कविता लिखी थी जिसको गाने का मुझे सुअवसर प्राप्त हुआ था। दो लाइन गाना चाहूंगी। जन जन के मन की अभिलाषा, जन जन के मन की अभिलाषा, हिंदी बनी विश्व की भाषा, हिंदी बनी विश्व की भाषा। कहने का तात्पर्य ये है कि बहुत अच्छे उम्दा कथाकार होने के साथ साथ अरुण चाचा जी एक बहुत ही वर्सटाइल गीतकार भी थे और पोएट भी थे, कवि भी थे। आज सोचकर मन बोझिल होता है, बहुत दुख लगता है, होता है कि वे हमारे बीच नहीं है। लेकिन मेरा मानना है कि मॉरिशस में उनका जो योगदान रहा है, इस योगदान के कारण वे मॉरिशस में हमेशा अमर रहेंगे। और इन शब्दों के साथ मैं विनू चाची जी को, आशु को, अनुराग को अपने परिवार की ओर से संवेदना प्रकट करना चाहूंगी तथा भगवान से यही प्रार्थना करूंगी कि अरुण चाचा जी जहां रहें राममय बने रहें। इन शब्दों के साथ साथ उनका गाया हुआ, क्षमा करें, उनका लिखा हुआ एक शिव भजन मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहूंगी। एक एल्बम बना था 1996 में, शिवांजलि। उनमें लगभग 7 या 8 शिव भजन थे जो पंडित अरुण जी द्वारा रचित थे। इस भजन के साथ, इस भजन को प्रस्तुत करते हुए मुझे बहुत खुशी होगी। Shambho, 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 Hari Ashutoshi, Mama Sakali Doshi, Tomaru. उमारमण के विश्व शरण शुभ करो, आशुतोष तुम जगत पाले, उनके विशाल तुम जगत पाले, उनके विशाल ये चंद्र भाल कर दो निहाल, जन जन बोले हे शिव बोले, सुख भरो हे आशुतोष, हे नील कंठ हे गंगाधर हे प्रलयंकर हे ज्योति प्रखर हे गिरिजापति, दे दो सद्गति भय हरो हे आशुतोष, हे सदार रे जनवाह गही, हे सदार रे जनवाह गही, विपदा सारी
भक्तों की सहे विपदा सारी भक्तों की सहे हे विष पाई जन सुखदाई शिव करो आशुतोष मम सकल दोष तुम हरो हे उमारमण हे विश्व शरण शुभ करो हे आशुतोष मम सकल दोष तुम हरो बहुत बहुत धन्यवाद वर्षा जी। एकदम से आज ये भजन सुनकर हमको गुरु जी के जो अन्य गुण थे वो भी जानने का मौका मिल रहा है, और ऐसे जैसे जैसे आज के कार्यक्रम में हम बढ़ेंगे आप सब के माध्यम से हम गुरु जी को और पहचानने की कोशिश करेंगे। और अब मैं हम लोग यहाँ पर एक वीडियो का इंतजार कर रहे थे, मिनिस्टर जी हमारे साथ जो हैं मिनिस्टर ऑफ आर्ट्स एंड कल्चर जुड़ने वाले थे, कुछ देरी की वजह से हम अगले वक्ता को लेंगे। तो मैं निवेदन करूँगा हिज एक्सेलेंसी श्री जनेश कैन जो कि डिप्टी हाई कमिश्नर हैं भारत के, भारत सरकार का रामायण सेंटर से बहुत बहुत संबंध रहा है और गुरु जी के माध्यम से रामायण सेंटर और राम मंदिर जो बन पाया है उसमें हर समय हर कार्यक्रम में हर प्रोजेक्ट में इंडियन हाई कमीशन का बहुत बहुत सपोर्ट रहा है। तो मैं श्री जनेश कैन जी से निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के बारे में एक दो शब्द कहें। क्या आप लोग मुझे सुन सकते हैं? हाँ जी, हम जी जी सब लोगों को मेरा नमस्कार। आज हम एक ऐसी हस्ती को याद करने के लिए जुड़े हैं जो हमारे बीच आज नहीं है, लेकिन उनकी याद हमारे बीच में बहुत घनिष्ठ तौर से प्रेजेंट है, जिसको कि ऐसी व्यक्ति को जिसको बुलाना बड़ा मुश्किल है। मुझे तो अभी तक भी ये यकीन नहीं हो पाता है कि श्री अरुण गुरुजी हमारे बीच नहीं रहे हैं। उससे पहले कि मैं शुरू करूं, मेरी जो प्रेयर्स हैं वो उनकी पूरे उनके परिवार के लिए, विनू अरुण जी के लिए। आप लोगों का बहुत लंबा एक साथ रहा है और अचानक से राजेंद्र जी के चले जाने का, गुरु जी के चले जाने का विनू जी पे बहुत असर पड़ा होगा, इसका मुझे भली भांति इस बात की मुझे समझ है। और इस बात का मुझे कहीं ना कहीं वो तब भी महसूस हुआ जब मैं आपके घर आया था, विनू जी आपसे मिला था, ऐसा लगा कि आप जो है अपने आप को शायद अधूरा महसूस कर रही थी उस दिन। इतना लंबा साथ है तो ये जाहिर सी बात है कि ये बात अपने आप में आपके लिए बड़ी दुखदाई रही होगी। बहरहाल ये प्रकृति का एक नियम है, जो आया है वो जाएगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे आते हैं जो जाने के बाद भी अपनी खुशबू से, अपने काम से, अपनी बातों से, अपने जो उन्होंने इस अपने जीवन में दूसरों के लिए किया, दूसरों को दिया, उसके लिए हमेशा याद किए जाएंगे। और राजेंद्र जी उनमें से एक ऐसे ही व्यक्ति थे। ये एक अत्यंत दुखद समाचार था हमारे लिए, सब लोगों के लिए, भारतीय राजदूतावास के अंदर, क्योंकि कुछ ही दिन पहले उनकी मृत्यु के कुछ ही दिन पुनः उन्होंने कि पहले उन्होंने वो हम लोगों से मिलने आए थे
तभी उनकी तबीयत पूरी तरह ठीक तो नहीं थी, पर हमें लगा कि कुछ बेहतरी है, अब कम से कम वो आ पा रहे हैं, चल पा रहे हैं, मिल पा रहे हैं लोगों से, तो हमें थोड़ी सी जो है जिसे कहते हैं सेटिस्फैक्शन हुई, ये सांत्वना हुई कि चलिए इनका शायद अब जो स्वास्थ्य है वो सुधर रहा है और शायद धीरे धीरे करके पटरी पे वापस आ जाएगा। तो जैसे ही उनके जाने की खबर आई तो एक झटका जरूर लगा, पर ये जीवन है, इसके अंदर हमें खुशी को भी और गम को भी सबको अपने साथ एक जिसे कहते हैं एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना पड़ता है। आज हम दिवंगत आत्मा को श्रद्धांजलि देने के लिए जुड़े हैं। मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभारी हूं कि आपने अपना अपना कीमती समय निकाला और आज इस कार्यक्रम को आयोजित किया। आयोजकों के लिए भी मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद, भारतीय राजदूतावास की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। ये क्षति जो है ये सिर्फ मॉरिशस या भारत की नहीं, ये पूरे विश्व की है। रामायण क्योंकि पूरी सिर्फ भारत या मॉरिशस या हिंदी भाषियों या हिंदुओं के लिए नहीं है, ये पूरे विश्व के लिए है। मैं एक कहानी आपको बताना चाहूँगा। मैं यहाँ पे आने से पहले पाकिस्तान में भी जो है मेरी पोस्टिंग रही है, जहाँ पे आपको पता है सब लोग मुसलमान हैं ज़्यादातर। वहां पे एक जन मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि मैं रामायण भी पढ़ता हूँ। तो मैं बड़ा अचरज में था कि भाई आप तो मुसलमान हैं, आप क्यों रामायण पढ़ते हैं? तो बोले कि देखिए हमारा ये मानना है कि हमारे जो मोहम्मद साहब हैं आखिरी पैगंबर, उनसे पहले 124,000 पैगंबर रहे हैं और जो बातें रामायण में लिखी हुई हैं वही बातें हमें भी जो है हमारे धर्म में भी कहीं ना कहीं बात वही बातें दूसरी तरह से बताई गई हैं। तो हमारा ये मानना है कि वो भी हमारे एक तरह से पैगंबर थे। तो मुझे ये बात सुन के बड़ा आश्चर्य हुआ और मेरे को बहुत ही अजीब लगा कि ऐसी बात भी कोई कर रहा है। खैर ये बात सब लोग नहीं मानते हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो पाकिस्तान जैसी जगह में भी रामायण की गहराई को समझते हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मेरे लिए एक जो है ना एक आश्चर्यजनक और एक सीख थी मेरे लिए कि जो रामायण का जो संदेश है वो पूरी दुनिया को साथ में लाता है। जो समझदार हैं वो अपने आप समझेंगे कि ये सनातन धर्म जो रामायण का जो संदेश लेके आया है ये सबको जोड़ने वाला संदेश है, ये लोगों को तोड़ने का नहीं जोड़ने का काम करता है। और यही काम कहीं ना कहीं मुझे लगता है राजेंद्र जी ने भी भली भांति बहुत अच्छे तरीके से किया। उन्होंने जो सूत्र हमें बांधता है मॉरिशस और भारत को, वो है हमारी संस्कृति, वो है हमारी भाषा, वो है हमारी हमारा रिलीजन। और उन चीजों को राजेंद्र अरुण जी ने और ज्यादा जो रामायण में जो उन्होंने सेवा की उससे सब लोगों को उन्होंने आपस में जोड़ा, भारत से मॉरिशस को जोड़ा, भारत से बाकी और जो गिरमिटिया देश हैं उन्हें जोड़ा। तो जो काम वो करके गए वो तो अतुल्य है। मेरे ख्याल से शायद ही कोई ऐसी पर्सनैलिटी रही होगी, वो वैसे तो भारत से आए लेकिन आज शायद उनको ज्यादा बेहतर एक मॉरिशस के वासी की तरह जाना जाता है, और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। 5 दशक उन्होंने इस देश को दिए और यहाँ पे अतुल्य अमूल्य काम किया, और इसके लिए मेरे ख्याल से जितना भी उनको शब्द जैसे कि कहते हैं कि पूरे नहीं पढ़ते हैं आप शब्दों में, वो बात पिरो ही नहीं सकते जो उनकी तारीफ में कही जानी चाहिए। इसीलिए आज जब मुझे आपके समक्ष आने का मौका मिला, बोलने का मौका मिला, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या बोलूं, क्योंकि आप जब ब्रह्मांड की बात करना शुरू करते हैं तो आप किस बारे में बात करें, आप तारों के बारे में बात करें, आप जो है पृथ्वी के बारे में बात करें, और आप दूसरे ग्रहों के बारे में बात करें, आप किन चीजों के बारे में बात करें, इतना बड़ा ब्रह्मांड है, अगर हम पूरी जिंदगी बोलते रहें तो भी कम पड़ेगा। उसी तरह से राजेंद्र जी का कुछ काम था
जो अपने आप में एक सीख है, जो अपने आप में अपनी तारीफ खुद बोलता है। कुछ लोग जो कुछ ऐसा काम कर जाते हैं कि उनको तारीफ की जरूरत नहीं होती, वो उससे ऊपर उठ जाते हैं, उनसे आगे उनका काम बोलता है, उनसे आगे उनकी जो उन्होंने पहचान छोड़ी है वो बोलती है। और ना सिर्फ यही, अपने दृढ़ निश्चय से ही, सिर्फ दृढ़ निश्चय और लगन से उन्होंने जो हासिल किया, जो करके दिखाया, वो हम सब लोगों के लिए सीख है। जो रामायण सेंटर उन्होंने बनाया, जो मंदिर उन्होंने बनाया, मुझे लगता है कि ये अपने आप में एक जो है वो हम लोगों के लिए दान छोड़ के गए हैं, हमें राह दिखा के गए हैं, और कहीं ना कहीं हमें वो ये भी बता के गए हैं कि देखिए ये यहाँ तक मैं इसे लेके आया हूँ, अब मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि इसे आगे आप लेके जाइए। तो हम भारत के वासियों के लिए और मॉरिशस के वासियों के लिए, हम भाई बहनों के लिए, इन दो घनिष्ठ प्रेम और संबंधों से जुड़े हुए देशों के लिए और बाकी गिरमिटिया देशों के लिए भी ये एक संदेश है कि जहाँ तक गुरुजी ये सब कार्रवाई को लेके आए, इससे आगे हमें इसे लेके जाना है। भारत के राजदूतावास का हमेशा, उच्चायोग का हमेशा बहुत ही घनिष्ठ संबंध रहा है रामायण सेंटर के साथ और मॉरिशस के और दूसरे सोशियो कल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, और ये हमेशा रहेगा। हम लोग उच्चायोग, उच्चायोग, बाकी के और अफसर गण, हम आते जाते रहेंगे, लेकिन आपको ये जो एक जो समझ है इस चीज की कि हमें कुछ करना है, ये आपको हम सब में मिलेगा। जो मेरे बाद आएंगे, मेरे बाद के बाद 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद भी जो लोग आएंगे, वो इस चीज से हमेशा कमिटेड रहेंगे कि हमें इन सोशियो कल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलके काम करना है, खासकर रामायण सेंटर जैसे अच्छे इंस्टीट्यूशन के साथ मिलके काम करना है और आगे बढ़ाना है। और मैं चाहूंगा कि हम सभी लोग भाई बहन इस तरह से जुड़ के इस जो जो काम राजेंद्र जी ने अभी तक किया है उसको और आगे बढ़ाएं और आगे लेके जाएं, एक मंदिर के 10 मंदिर बनाएं और दूसरे देशों में भी जाके बनाएं, और ना ही सिर्फ मंदिर बनाएं, रामायण का जो जो संदेश है उसको सबके पास लेके जाएं। ये सिर्फ हिंदुओं के लिए नहीं है, ये सब लोगों के लिए। आज जो विश्व में परेशानियां हैं, दिक्कतें हैं, जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, अगर हम सब लोग जो हमारे रामायण की सीखें हैं उन पे वापस जाएं, जो सनातन धर्म की सीखें हैं उन पे वापस जाएं, तो हम कहीं ना कहीं एक ज्यादा सस्टेनेबल लाइफ जी सकते हैं और दुनिया को इस वैश्विक जो परेशानी है, दिक्कत है, इससे खतरा है, सिर्फ दिक्कत ही नहीं खतरा है, उससे शायद बाहर निकाल सकते हैं। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप लोगों का ज्यादा समय नहीं लूंगा, अपनी वाणी को मैं विराम देता हूँ। फिर से गुरुजी को शत शत प्रणाम, बीनू अरुण जी को शत शत प्रणाम, और इसी संदेश के साथ कि हम सबको मिलके जो उन्होंने काम किया उसको आगे लेके जाना है, इसी उम्मीद के साथ, इसी प्रार्थना के साथ मेरा आप सबसे नमस्कार और दिवंगत आत्मा को शांति, ओम शांति। बहुत बहुत धन्यवाद जनीश केन जी। जैसा कि आपने कहा, रामायण किसी देश या किसी व्यक्ति से लिमिटेड नहीं है, मतलब रामायण की जो सीख है वो सभी के लिए है, और पंडित जी ने इसी सीख को लेकर मॉरिशस के गांव में जाकर सभी जगह जाकर उन्होंने राम कथा का जो प्रचार किया, प्रसार किया, और उनका इतना अच्छा नेटवर्क भी बना। तो ज्यादा न कहते हुए अब हम आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ आज ऑनरेबल मिनिस्टर अविनाश तिलक जी, जो मिनिस्टर आर्ट्स एंड कल्चरल हेरिटेज हैं, उन्होंने एक छोटा सा वीडियो बना के भेजा है, वे किसी कारण व्यस्त हैं, तो हम उस वीडियो को देखेंगे जिसमें उन्होंने गुरु जी के लिए दो शब्द कहे हैं। The High Commissioner of India and Mauritius, the Ramayana Center, the World Hindi Secretariat, the Bhojpuri Speaking Union, social cultural organizations,
NGOs, Shrimati Rajendra Arunji, ladies and gentlemen, all protocols observed, Namaste. It is with deep sorrow that we are virtually gathered for the ceremony in memory of late Sri Rajendra Arunji, whom I qualify as the soul of the Ramayana Center and who passed away on 21st June 2021. Referring to the Ramcharitramanas at the World Ramayana Conference in 2017, Sri Arunji ne kaha tha ki ye katha jivan ki adarshon ki katha hai. Tulsidas ji ne jis roop mein Ramayana ko prastut kiya hai, Valmiki se main nahi mukabla kar raha hu, lekin main ye batana chahta hu ki jivan ke adarsh ko har manushya tak pahunchane ka sankalp jo Tulsidas ji ne kiya wo adbhut hai. I would even go further and say jis tarah Sri Arun ji Ramayana ki katha sunate the national aur international platform par, wo bhi adbhut tha. I'm sure that you will all agree with me that once you listen to Sri Arunji, unke anokhe andaaz mein jab aap unko sunte the, it elevated your passion for Ramayana to other spheres. We were simply mesmerized by his talent and eloquence as he would beautifully read through the verses of Ramayana, bringing forth the values and philosophy of life as scripted in the Ramcharitramanas to so many of us. I have myself been his silent student, following his pravachans whether on radio, TV or other platforms. He has unknowingly contributed in growing my passion and interest in Ramayana, and I'm sure many others like me have drawn inspiration from his teachings. Isiliye main aaj ye kehna chahta hu ki Mauritius ne aaj ek mahan vidwan ko khoya hai. Is mahan vidwan ne apna jeevan Ramayana ki mulyon ke prachar mein samarpit kiya hai. Ladies and gentlemen, I take this opportunity to commend the organization for the interest and love to organize such a symbolic ceremony in honor of beloved Sri Arunji. As I said earlier, the Ramayana Center, jisme Sri Arunji ki jaan aur atma basi hai, ye Ramayana Center hamari sanskriti ke prateek mein hai. Ramayana Center was established through an act of parliament in 2002 under the aegis of the Ministry of Arts and Cultural Heritage, and it bears testimony to the shared cultural and ancestral heritage between Mauritius and India. A unique shared heritage which started back in the 18th century when our ancestors came to Mauritius with the hope of a better life. Our ancestors from India, when they came here, faced hardship. They suffered pain, they met challenges, but they stood firm because they brought with them the mightiest and most precious Shastra along with them to Mauritius, the Ramcharitramanas, from which they drew that spirit of determination, patience and courage. And I seize this opportunity to underline that yesterday we celebrated the 50th anniversary of the inscription of the Aprawasi Ghat on the World Heritage Site. And yesterday, Mauritius organized an inter-ministerial committee regrouping ministers from India, Suriname, representative and scholars from all parts of the world in the context of the Indentured Labour Rule Project. The Prime Minister of the Republic of Mauritius delivered his message on this project, which is to bring together all countries having experienced the migration of indenture and other forms of contract labor in the 19th and mid 20th century. Ladies and gentlemen, Pandit Arun will forever be remembered for his contribution in the promotion and propagation of Ramayana and also the religious, spiritual, social, and cultural values flowing therefrom. He believed in the sharing of knowledge and he made this
his life motto. Pandit Arunji has left us with a rich legacy, a legacy built on the perennial values of the Ramayana. I convey my sincere condolences to his wife, Srimati Vinu Arunji, and to his family. Om Shanti, Dhanyavad. बहुत बहुत धन्यवाद ऑनरेबल अविनाश तिलक जी। जैसे कि आपने बताया, श्री अरुण जी हम सब के लिए एक आदर्श और एक सिंबल थे, और उनका नाम जो है हमेशा के लिए मॉरिशस वासियों के लिए, मतलब रामायण और पंडित अरुण, ये दोनों एक हैं। अब मैं श्री प्रेमलाल महादेव जी से निवेदन करूंगा, जो कि MGI और OTI के चेयरमैन हैं। आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज एड्रेस आवर अटेंडीज, श्री प्रेमलाल महादेव जी। नमस्कार, नमस्कार सभी को। I'm very thankful to all those people, very dedicated people who have been organizing this function to pay homage to someone who was really an extra special person, very selfless person. Pandit Rajendra Arun, when he came to Mauritius initially, he was a well-trained journalist. And he was definitely an international figure. But he is well known in the world, not only as a journalist. He is famous worldwide much more for his writings, for his books, for his pravachans, for the Ramayana, Harikatha, Anant, for these types of things, because he had a very keen intellect, a well-acclaimed scholar, well-established scholar internationally. And we will not say that he just belonged to the Mauritian population, but he belonged to the world, to the universe, because the universal ideas which he preached with the remarkable ease with which he adapted in every situation was exceptional. So that Arun Pandit, I was always called him Arun, Guruji Arun, he was an invaluable gift which India has given to Mauritius. And through him, Mauritius has been known in all the countries of the world where you have this Indian culture, we have, which is alive, is being spread. He was always at the giving end. I never knew that whether he was at the receiving end. He was always giving. This was his glory of life. So I got to know him more fully when I was offering my services as a Ministry of Finance under the Deputy Prime Minister, Honorable Pravin Jagnath, who was the Deputy Prime Minister. When he came there in connection with this project of the Ramayana Center there. So he was referred to me for all the formalities that had to be done. The Deputy Prime Minister referred to him. And he came with this project of creation of the Ramayana Center and how to proceed, how to present the acts, the definition, all these types of things. And we worked together on this. And as the Honorable Minister of Arts and Culture just said, we realized this project in totally as a non-profit organization,
And this project was approved unanimously by the National Assembly in 2001. It was the actual Prime Minister, who was then the Minister of Finance, he voted forward and a donation, or what we call an allowance, of 500,000 rupees annually for this non-profit making organization. It was a great thing at that time. So another thing which I would like to insist on is Arunji, he insisted that this project be identified as a project, the Ramayana Center be inscribed for the Indian diaspora in its totality as such, because it should be open. Because what was preached, what was being said, what was being preached, or the Ramayana itself, because it was the first epic in Sanskrit written by sage Valmiki. And he was the one who, in other words, brought it, popularized it, and took out the very gem that was in it for the guidance of all merchants, for the benefit and welfare of all merchants. It is a great loss. It is an irreparable loss for us, his passing away. But still then, Bhabhi Vinuji as well, she as well is a scholar, Sanskrit scholar, and she as well has been side by side with Arunji. I try to present all my condolences to the whole family, wish them all the what you call efforts, energy, in other words, courage to face the future, because he is someone who belonged not to only one family, not to one nation, but for the world. Namaskar. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Premlal Mahadevji. And indeed, the contribution of Sri Arunji is remarkable. और अब मैं निवेदन करूंगा डॉक्टर मिसेज माधुरी रामधारी जी से, डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल वर्ल्ड हेल्थ सेक्रेटेरियट से, कि वे हमारे अगली वक्ता हैं. डॉक्टर मिसेज माधुरी जी, प्लीज. सभी को प्रणाम. हर एक वन में चंदन नहीं होता, हर एक स्थान पर विद्वान का जन्म नहीं होता. पंडित राजेंद्र अरुण जी का जन्म भारत के फैजाबाद जिले में एक गांव में हुआ था. मातृभूमि भारत से मॉरिशस में उनका आगमन इस लघु द्वीप के लिए ईश्वर का बहुत बड़ा वरदान था. मॉरिशस के तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय सर शिव सागर राम गुलाम जी के हिंदी पत्र जनता के संपादक का कार्यभार संभालने के अतिरिक्त पंडित राजेंद्र अरुण जी ने 1983 से ही मॉरिशस में रामायण के आदर्शों को जन जन तक पहुंचाने का कार्य आरंभ किया. उनकी वाणी में एक आकर्षण था, उनकी भाषा में लालित्य था, और प्रचार करने की उनकी शैली एकदम नई थी. फिर मॉरिशस की जनता पर उनका प्रभाव कैसे नहीं पड़ता. मैं अपना सौभाग्य मानती हूं कि अपने जीवन के विद्यार्थी काल से ही रेडियो एवं टेलीविजन के माध्यम से पंडित राजेंद्र अरुण जी के वक्तव्य सुनने और उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें पढ़ने का मुझे सुअवसर प्राप्त होता रहा. महात्मा गांधी संस्थान में बीए हिंदी की पढ़ाई के दौरान हर शनिवार को पुस्तकालय में मैं शोध कार्य करती थी, और उसी समय पंडित राजेंद्र अरुण जी कभी कभी पुस्तकालय में प्रवेश करते थे. विद्यार्थी जब उन्हें प्रणाम करते थे
तब वे बहुत ही स्नेह और नम्रता के साथ विद्यार्थियों से संवाद करते थे और उस समय मैंने अनुभव किया कि उनके प्रवचन एवं उनके लेखन में जितनी विद्वता मुझे दिखती थी उतनी ही सरलता उनके व्यवहार में भी थी। उन्होंने रामायण के श्रेष्ठ मूल्यों का प्रचार करने का संकल्प किया था और मॉरिशस की संसद ने जब रामायण सेंटर की स्थापना करने का अधिनियम पारित किया तब पंडित राजेंद्र अरुण जी ने सेंटर का निर्माण कार्य आरंभ कराने और इस कार्य को समाप्त करने के लिए श्रम और धन दोनों ही का दान किया। सेंटर के अध्यक्ष के रूप में मैंने देखा कि वे अलग अलग गतिविधियों का आयोजन करने में विशेष आनंद का अनुभव करते थे। मुझे याद है कि 2019 में जून महीने के दौरान रामायण सेंटर में रामायण चैंटिंग कंपटीशन का आयोजन किया गया था और निर्णायक मंडल की सदस्य के रूप में उस समय सेंटर में मेरा आना जाना होता था और यह भी मैंने देखा कि प्रत्येक कार्यक्रम में मुख्य अतिथि से लेकर रसोई में कार्यरत महिलाओं तक सभी के साथ पंडित अरुण जी बहुत आदर भाव से व्यवहार करते थे। उन्होंने प्रचार किया था कि जिस मार्ग पर श्रेष्ठ पुरुष चलते हैं वही सही मार्ग है। उन्होंने इसी सही मार्ग को अपनाने की प्रेरणा हम सबको दी। विश्व हिंदी सचिवालय में हर वर्ष विश्व हिंदी दिवस का आयोजन होता है और समारोह में अपनी अस्वस्थता के बावजूद भी वे उपस्थिति देकर हिंदी का मान बढ़ाते थे। समय के साथ बीमारी उन्हें घेरने लगी परंतु जब तक शरीर ने उनका साथ दिया तब तक उन्होंने भाषा धर्म और संस्कृति के ध्वज को बहुत ही ऊंचा उठाया और यही कारण है कि वे अपने जीवन में चमकते रहे और मुझे पूरा विश्वास है कि उनके निधन के बाद भी उनके कार्यों की चमक बरकरार रहेगी। हीरा बनाता ईश्वर सभी को पर चमकता है वही जो सेवा भाव का है धनी। पंडित राजेंद्र अरुण जी के सेवा भाव का स्मरण करते हुए मैं उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करती हूँ और उनकी धर्म पत्नी डॉक्टर विनोद बाला अरुण जी एवं उनके बच्चों के प्रति मैं दिली संवेदना प्रकट करती हूँ। ओम शांति। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर माधुरी जी। जैसा कि आपने कहा पंडित जी ने सचमुच अपना पूरा जीवन रामायण और भगवान राम के चरणों में समर्पित कर दिया था। आपके शब्दों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं मॉरिशस सनातन धर्म टेंपल फेडरेशन के सचिव जो श्री गौतम लाल बिहारी जी हैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के जीवन के बारे में दो शब्द कहें। आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए गौतम बिहारी जी। जय सिया राम। आप सभी लोग मुझे सुन रहे हैं? हाँ सुनाई दे रहा है। हाँ मॉरिशस। धन्यवाद धन्यवाद।
मॉरिशस सनातन धर्म टेंपल्स फेडरेशन की ओर से जितने भी दिव्य जन इस मंच पर हैं उन सबको हम नमस्कार कहते हैं और दिवंगत पंडित राजेंद्र अरुण की आत्मा की को हम शत शत नमस्कार नतमस्तक होकर हम नमस्कार करते हैं। मॉरिशस सनातन धर्म टेंपल्स फेडरेशन की स्थापना से लेकर आज तक जितने भी हमारे संचालक हुए हैं उनके नाम पर हम पंडित अरुण जी की आत्मा को हम नमस्कार करते हैं। मॉरिशस में जब से भारतीय आप्रवासियों का आगमन हुआ लगभग 187 साल होने को है, कितनी इतनी संस्थाएं हुई हैं, कितने ऐसे महापुरुष हुए हैं, जो वरिष्ठ लोग हुए हैं, जो रामायण के प्रचार प्रसार में संलग्न रहे हैं, कार्यरत रहे हैं, उन सब में पंडित अरुण जी बहुत आदर्श और बहुत ही उत्तम निकलते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि वे अपने आप में एक संस्था थे, व्यक्ति होते हुए भी संस्था का काम करते रहे। तो हम मॉरिशस सनातन धर्म टेंपल्स फेडरेशन श्रद्धा की अंजलि हम समर्पित कर रहे हैं पंडित अरुण जी के नाम। जितनी भी हमारी प्रतियोगिताएं हैं जो हम आयोजित करने वाले हैं रामायण के आधार पर, हम उनको समर्पित करते हैं। कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हमने ये घोषणा की, ये ऐलान किया कि जितनी भी हमारी प्रतियोगिताएं हैं वे सब पंडित जी को समर्पित है। चाहे वो राम भजन प्रतियोगिता हो, चाहे वो रामायण चांटिंग प्रतियोगिता हो, चाहे वो रामायण चित्रकारिता पेंटिंग प्रतियोगिता हो, रामायण पर भाषण प्रतियोगिता हो, या रामायण पर जो क्या कहते हैं जो सेमी क्लासिकल या फोक डांस जो लोक नृत्य प्रतियोगिता हो। इससे ज्यादा मैं समझता हूं कि जीवन में किसी भी व्यक्ति का यही सपना होता है कि जो उसने ठाना है, जो उसके विचार में है, वो कार्यान्वित हो। तो पंडित जी का सपना क्या था कि जीवन में राम के कर्म को आगे बढ़ाना, जिस प्रकार का समन्वयवादी विचार श्री रामचंद्र जी में थे, उसी समन्वयवादी विचारधारा को लेकर पंडित जी आगे बढ़ते रहे, भारत से यहां आए और यहां पर पूरे मॉरिशस में उस समन्वयवादी धारा को एक सूत्र में सबको बांधकर रामायण की जो धारा है वो बहाते चले। वो जो धारा है वो समाप्त होने वाली धारा नहीं है। शरीर समाप्त हो जाता है, आत्मा तो अमर है। तो उसी आत्मा के स्वरूप जो रामायण की धारा है हमारे देश में रामायण सेंटर के जरिए पंडित जी की आत्मा की जो पुकार है स्मारक के रूप में, हम हमेशा इसको आगे ले चलते रहे। शायद इससे अधिक अच्छी श्रद्धांजलि हम उनको नहीं दे सकते हैं। तो मेरा यह सौभाग्य है कि आज मैं मॉरिशस सनातन धर्म टेंपल्स फेडरेशन के महासचिव होने के नाते कि जो भी रामायण से संलग्न हम गतिविधियां करते हैं उन गतिविधियों को हम समर्पित कर रहे हैं हम पंडित जी के नाम। तो बहुत न कहते हुए हम सेवा के कार्य में लगे रहे, राम के हुए बताए हुए रास्ते पर हम चलते रहे और इस देश में रामायण की धारा हम बहाते रहे। बस यही हम अपनी ओर से श्रद्धांजलि के रूप में हम प्रस्तुत कर रहे हैं। और मॉरिशस सनातन धर्म टेंपल्स फेडरेशन की ओर से जो बहना है हमारी डॉक्टर विनु अरुण जी, उनके परिवार सबको हम अपनी सहानुभूति पेश करते हैं और उनके साथ रामायण की इस धारा में, रामायण की इस कथा में, रामायण के इस जीवन राह में च-
चलने के लिए हम सम्मिलित है, चलते रहेंगे एक साथ, बस इतने ही है। धन्यवाद, जय सियाराम। जय सियाराम। बहुत बहुत धन्यवाद लाल बिहारी जी। हम रामायण सेंटर की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और अरुण परिवार की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप लोगों ने जितने भी कंपटीशन हैं, जैसे आप बता रहे हैं, वो गुरु जी को समर्पित कर रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हम आशा करते हैं कि आगे भी हम लोग साथ काम करते रहेंगे। और अब मैं निवेदन करूंगा, हमारे साथ हैं डॉक्टर मिसेस सरिता बुथू, जो कि चेयरपर्सन भोजपुरी स्पीकिंग यूनियन से हैं। उनका एक स्पीच है, क्योंकि वो लाइव नहीं इंटरवीन कर पाई हैं, तो मैं निवेदन करूंगा रामायण सेंटर के एग्जीक्यूटिव मेंबर श्रीमती प्रीति महादेव जी से कि वे सरिता बुथू जी का जो मैसेज है वो पढ़ के हमको सुनाए। Shraddhanjali to late Shri Pandit Rajendra Arun, OSK. It is with deep sorrow that I learned the sad demise of our dear brother, Pandit Shri Rajendra Arun, OSK, whom I have known personally since the first day he set foot on ocean soil, way back in 1973. I have maintained a deep bond with him personally, and Srimati Dr. Vinu Arun, the children, and the family of the Ramayana Center, which was the greatest achievement. I have felt a deep bonding with the activities conducted at the Ramayana Center. Shri Rajendra Arunji helped to promote and propagate the Indian culture, and in particular, the teachings and message enshrined in the Ramcharitmanas. In the 1990s, when he was holding a series of Ramkathas, he had asked me to give short talks on socio-cultural issues at each of his far-off village talks. He was devoted to his cause. His many books are a mine of inspiration and information. Shri Pandit Rajendra Arunji was a witty, well-informed, and eloquent speaker, linking the Indian civilization ethos with science. The Indian civilization and the science, his sad demise will leave a great void in our midst. But I'm sure that Srimati Dr. Vinu Arun will, with great courage and sagacity, continue his noble work and guide the Ramayana Center and its devoted members along the path chalked out by him to reach the heart of Maryada Purushottam Ram. We pray God to give strength and fortitude to Vinuji and to the members of the Ramayana Center to bear this terrible loss. Shri Rajendra Arunji has done a lot to make the Ramayana a living part of the Mauritian life. His erudition was known beyond the shores of Mauritius and in India and the Indian diaspora. He was also a versatile, astute media persona. We pray to God that such a magnanimous soul rest in peace. Om Shanti, Shanti, Shanti. Dr. Mr. Sridhar. Bahut bahut dhanyavad, Preeti ji. Aapne Dr. Mrs. Sridhar Bhutu ji ka jo मैसेज पढ़ा। और अब हमारे साथ जुड़ने वाले हैं आर्य सभा के अध्यक्ष श्री हरिदेव रामधुनी जी। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के बारे में हम दो शब्द कहें। श्री हरिदेव, नमस्ते। श्रीमती डॉक्टर विनु अरुण जी और उनके साथ जितने सभी विद्वत मंडल इस वेबिनार में जुड़े हुए हैं, सबका हार्दिक स्वागत करते हैं। मैं आर्य सभा मॉरिशस की तरफ से आज इस श्रद्धांजलि सभा में भाग लेते हुए हमें बहुत सम्मान हो रहा है। मैं प्रारंभ करूंगा एक अंग्रेजी वाक्य से। किसी ने लिखा है, द ग्रेटनेस ऑफ ए मैन
कैन बी मेजर्ड बाय द वॉइड ही लीव्स बिहाइंड हिम। व्यक्ति की महानता पीछे जो खालीपन वो छोड़े जाते हैं, इससे हम महसूस कर सकते हैं। आज आचार्य राजेंद्र अरुण जी हमारे बीच में नहीं है, और आज हम महसूस करते हैं जो खालीपन वो छोड़े गए हैं, इसको भरना शायद असंभव सा लगता है। आर्य सभा की तरफ से हमें बड़ा गर्व होता है और हम ये सम्मान महसूस करते हैं कि 1973 में आचार्य राजेंद्र अरुण जी एक आर्य विश्व महासम्मेलन में मॉरिशस आए हुए थे, और वहीं जब वो आए तो यहाँ के लोगों ने, बड़े लोगों ने उनको देखा सुना और उनका यहाँ रहना सब व्यवस्था हुआ। और सर्वप्रथम जब वो यहाँ आए तो आर्य सभा को इस सम्मान मिला, उनके उनके जो लॉजिंग आदि सब, वो हमारे आर्य नेता मोहनलाल मोहित के यहाँ रहते थे और हमारे कार्यक्रमों में सर्वत्र भाग लेते थे, और चलते चलते वो बहुत अच्छे रामचरितमानस के प्रचारक बने। लेकिन इससे पहले वे जनता पत्र के संपादक बने थे और काफी सालों तक वो संपादन कार्य किया करते थे, और फिर आगे चलकर वो आचार्य बने, जहां पर वो रामचरितमानस के माध्यम से उन्होंने पूरे मॉरिशस को रामचरितमानस के जो मूल्य की बातें हैं, जो उनके चौपाई में गोस्वामी तुलसीदास ने कुट कुट भरे हैं, मर्यादा मूल्य की बातें, ये सब जो है, इन सब से वो पूरे मॉरिशस को गूंजा दिया। आज कोई भी व्यक्ति नहीं, जब वो राम कथा की बात हम कहते हैं तो उनका दिमाग एकदम दौड़ जाता है आचार्य राजेंद्र अरुण की तरफ। वो रेडियो में हर गुरुवार को लोग ललायत थे सुनते थे, सुनने के लिए। कई समाजों में ऐसे कोई समाज शायद बचा नहीं जहां पर वो जाकर रामचरितमानस के जो मूल्य की बातें हैं उन्होंने सुनाया नहीं। आज हम मूल्य की बात कहते हैं कि शिक्षा पद्धति में सर्वत्र मूल्य की कमी हो गई है, लेकिन आचार्य जी ने इन्हीं मर्यादा और मूल्यों को लेकर पूरे मॉरिशस तो क्या, वो एक ऐसे राम कथा के व्याख्या करने वाले हुए जो मॉरिशस ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो प्रचलित हो गए। और आज जब हम उनके बारे में सोचते हैं तो बस उनके प्रति आभार प्रकट करना चाहते हैं। ये मॉरिशस का सौभाग्य रहा कि आचार्य जी मॉरिशस में आकर उन्होंने इस तरह के अद्वितीय कार्य किया। साथ साथ ये रामायण सेंटर जो है बनाकर उन्होंने एक ऐसी छाप छोड़ी है जो हमेशा लोगों को याद दिलाता रहेगा, और ये वैदिक सनातन धर्म जो है इसको जीवित रखने का एक और माध्यम है, जहां से ये प्रचार कार्य रामचरितमानस के विषय में, रामायण के विषय में, ये चलता रहेगा। व्यक्ति तो चला जाता है, जैसे आज वो हमारे बीच नहीं, लेकिन उनका हम कह सकते हैं जो बीज उन्होंने रोपा है उसका सिंचन होता रहेगा इस रामायण सेंटर के माध्यम से, और ये जो सनातन धर्म है इसका प्रचार होता रहेगा। आर्य सभा मॉरिशस की तरफ से हम आचार्य जी के प्रति हम यही प्रार्थना करेंगे परमपिता परमेश्वर से कि उनको सद्गति प्रदान करें, और डॉक्टर विनु अरुण जी और उनके परिवार के प्रति सहानुभूति प्रकट करते हुए हम सम्मान की बात यही कहेंगे कि उन्होंने एक अद्वितीय कार्य करके गए हैं, हमें इस कार्य को आगे ले चलना है। आर्य सभा जहां तक हो सके अपना साथ अपना सहयोग देने के लिए हमेशा तत्पर रहा है और हमेशा रहेगा। आप सभी को धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद श्री हरि देव रामधनी जी। आपने सही कहा कि पंडित जी के जाने के बाद एकदम से खालीपन रह गया है, और हमारी ओर से यही कोशिश रहेगी कि हम उस खालीपन को, उनके मिशन को बढ़ाते चलें। और अब हमारे साथ जुड़ने वाले हैं हिंदू हाउस के प्रेसिडेंट मिसेज लक्ष्मी बंधन रामधन जी। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के बारे में दो शब्द कहें। श्रीमती लक्ष्मी
मंथनाथन जी मुझे लगता है कुछ टेक्निकल वजह से वो नहीं जुड़ पा रही हैं, तो हम अगले वक्ता की ओर बढ़ेंगे। एक मिनट, मुझे लगता है वो म्यूट हैं, उनको अनम्यूट करना होगा। श्रीमती लक्ष्मी रामधन जी अपने आप को अनम्यूट कीजिए। हम आपको नहीं सुन पा रहे हैं। जब तक ये है टेक्निकल इश्यू हम ठीक करते हैं, तब तक हम एक अगले वक्ता को लेते हैं। मैं निवेदन करूंगा श्री सुरेश रामबन जी से, जो कि हिंदी स्पीकिंग यूनियन के चेयरमैन हैं। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के बारे में दो शब्द कहें। श्री सुरेश रामबन जी, नहीं, मुझे लगता है थोड़ा टेक्निकल इश्यू चल रहा है, तो हम अगले वक्ता को लेंगे। श्री आचार्य गिरीश शर्मा जी, जो कि हिंदू हाउस के हेड प्रीस्ट हैं, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के बारे में दो शब्द कहें। आचार्य गिरीश शर्मा जी, आचार्य गिरीश शर्मा जी, आप अपने आप को अनम्यूट करके बात कर सकते हैं। सुनाई दे रहा है सबको? हाँ, ठीक है। हरि ओम भवानी शंकरो वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणो या व्याम वीणा न पश्यन्ति सिद्धः स्वान्तः स्थमीश्वरं श्री गुरुभ्यो नमः। हिंदू महासभा की प्रतिनिधित्व में आज हम आप सबों से जुड़े हुए हैं इस श्रद्धांजलि समारोह में। हम हिंदू महासभा की ओर से, हमारे प्रधान जी की ओर से, उप प्रधान एवं सभी सदस्यों की ओर से अपना आभार प्रकट करते हैं कि आप लोगों ने विशेष रूप से रामायण सेंटर परिवार एवं स्वर्गीय श्री पंडित राजेंद्र अरुण जी के परिवार इस श्रद्धांजलि में हम लोगों को सम्मिलित किया हुआ है। हिंदू महासभा और पंडित जी का संबंध काफी समय से रहा और आपने हमेशा हिंदू महासभा के सभी कार्यों में अपना योगदान दिया। जब जब हिंदू महासभा को आपकी किसी कार्य के लिए आपकी किसी आवश्यकता हुई, आपने हमेशा साथ दिया हुआ है। इसलिए हम लोग हिंदू महासभा की ओर से शायद ऐसा कहें कि आपका जो योगदान रहा पूरे मॉरिशस में, विशेषकर रामायण के प्रचार प्रसार में, इसकी तुलना शायद हम लोग नहीं कर पाएंगे। अभी हमसे पहले किसी एक वक्ता ने भी कहा कि ऐसे विद्वानों का जन्म बहुत मुश्किलों से होता है और शायद हम लोग अपने आप को सौभाग्य समझते हैं कि आपके जीवन काल में हम आपके साथ सम्मिलित रहे, या फिर जैसे सीधी सी भाषा में कहें, आपको साक्षात्कार देखें। आने वाले समय में जब आने वाली पीढ़ी आपकी बात करेंगे तो शायद एक गर्व हम लोग महसूस करेंगे कि हाँ, इनको हमने जाना है, इनके साथ बैठा है। विशेष रूप से हिंदू महासभा की ओर से हम शायद
अपना यह आभार प्रकट करते हैं कि आप ही के द्वारा हिंदू महासभा में हर मंगलवार को रामायण का क्लास शुरू किया गया। जितने भी सिविल सर्वेंट लोग काम करने आते हैं उनके लंच टाइम में आपने रामायण क्लास शुरू किया हर मंगलवार को, जो अभी भी चलते हैं। और शायद मैं व्यक्तिगत अपने आप को सौभाग्य समझता हूँ मेरा कि आपने जो रामायण क्लास शुरू किया था, आज परमपिता परमात्मा एवं सभी गुरुजनों के आशीर्वाद लेकर के उस क्लास को हम आज भी आगे बढ़ा रहे हैं। इस नाते से शायद मैं ऐसा कहूँ कि आपका जो विरासत है, आपने जो विरासत चोरा है आध्यात्म जगत के लिए, शायद उसका एक छोटा सा हिस्सा मुझे प्राप्त हुआ कि आपका शुरू किया गया रामायण क्लास आज भी मैं लेके जाता हूँ। और मैं स्मरण करता हूँ, श्रीमती अरुण जी को भी स्मरण रहेगा, करीब करीब एक साल शायद हुआ होगा आप लोग आए थे, जो मंगलवार के क्लास होते हैं उसमें आप सम्मिलित हुए, उसमें अपना एक छोटा सा वक्तव्य भी दिया हुआ था, और शायद हिंदू महासभा में ये आपका अंतिम आगमन था उस समय का, लेकिन उस समय किसी को खबर नहीं था। हिंदू महासभा के रामायण क्लास ही नहीं अपितु जब भी हमारा कोई कार्य होता, चाहे वो महाशिवरात्रि के लिए गंगा तालाब पे हमारा कोई कार्य होता आदि आदि, उसमें आप सदैव सम्मिलित रहे। श्रीमती अरुण जी ने भी सदैव अपना सहयोग दिया हमारे, जो हम लोग विशेष कार्यक्रम आदि आयोजित करते हैं महाशिवरात्रि के संदर्भ में, केवल अपना सहयोग नहीं, आप अपना मार्गदर्शन भी हम लोगों को देते रहे। शास्त्र कहता है कि ऐसे महापुरुष हमारे मध्य में दो रूपों में रहता है, एक जिसको हम वाणी कहते हैं और एक जिसको हम वापू कहते हैं। वापू का मतलब होता है फिजिकली प्रेजेंट। ये शायद हम लोगों की देखने की शक्ति जो कम है, हमें आप दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन आपकी वाणी के रूप में आप अभी भी हमारे मध्य में हैं। बस हमारी आंखों की दोष है कि हम आपका साक्षात दर्शन नहीं कर पा रहे हैं। और कहा जाता है कि वापू जो है, शरीर जो है कुछ समय तक रहेगा, लेकिन आपका जो वाणी है वो सदैव रहेगा। जिस प्रकार मानस में तुलसी ने कहा हरि अनंत हरि कथा अनंत, उसमें मैं जोर दूं कि हरि अनंत हरि कथा अनंत है ही, लेकिन हरि कथा बोलने वाले, हरि कथा गाने वाले वह भी अनंत रहता है, क्योंकि हम सब हरि से ही जुड़ा हुआ है, हमारी पहचान श्री हरि का ही है। मानस में एक चौपाई लिखा गया, बहुत संक्षेप में कहूं, वैसे संदर्भ महाराज दशरथ के लिए दिया गया है, लेकिन मैं समझता हूँ श्री अरुण जी के व्यक्तित्व के लिए खूब बैठता है। गोस्वामी जी लिखते हैं, सब प्रकार भूपति बरभागी, वादि विषादु करिय तेहि लागी। तुलसीदास जी संदर्भ में दशरथ जी कह रहे हैं कि सब प्रकार से महाराज बरभागी थे, लेकिन शायद हम कहें कि सब प्रकार से श्री अरुण जी बरभागी हुए। और ऐसे व्यक्तित्व के लिए विषाद करना, सोच करना शायद गलत ही होगा। यद्यपि दुख तो होता है, लेकिन फिर भी हम अपने आप को तसल्ली दें कि आपकी कृपा सदैव बना रहे, और इसमें कोई दोराह नहीं है कि आप सीधे परम तत्व पहुंचे हैं, क्योंकि कहा जाता है कि मनुष्य की मृत्यु उसके जीवन की गाथा गाते हैं। और आपने जिस समय इस धरती को अलविदा किया हुआ था, उस समय सोमवार का दिन था, जो कि महादेव का दिन हम लोग मानते हैं, और तिथि एकादशी की तिथि था, और वो भी ऐसे वैसे एकादशी नहीं, पांडव निर्जल एकादशी था। ऐसे शुभ ग्रह जोग लगन तिथि में आपने इस दुनिया को अलविदा किया हुआ है, ऐसे शुभ अवसर, तो यही आपकी जीवन की पूरी गाथा गा लेते हैं। हिंदू महासभा की ओर से श्रीमती अरुण जी एवं उनके परिवार तथा रामायण सेंटर के सभी सदस्यों को, रामायण सेंटर परिवार को हम अपना श्रद्धांजलि अर्पण करते हैं। और हम यही प्रार्थना करते हैं परमात्मा परमेश्वर से कि पंडित जी जहाँ हैं
वहां से वो अपना आशीर्वाद सदैव हम सबों के ऊपर बना रहे और उनका जो कार्य उन्होंने आरंभ किया उसको आगे बढ़ाने में हिंदू महासभा का सदैव योगदान रहेगा। हमारा जब भी कोई सहायता की जरूरत है आप कभी भी हम पे ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस महान कार्य को आगे बढ़ाने में हम अपना पूरा योगदान देंगे। पुनः एक बार फिर हिंदू महासभा की ओर से पूरी रामायण सेंटर परिवार एवं श्री अरुण जी की परिवार को सहानुभूति, ऐसे पंडित जी को श्रद्धांजलि, आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय सियाराम। बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य गिरीश शर्मा जी। जैसा कि आपने बताया रामायण सेंटर में चल रही जितनी भी कक्षाएं हैं उनका बहुत बहुत योगदान रहा है मॉरिशस में रामायण और रामायण में निहित जितने भी वैल्यूज हैं उसको उसका प्रचार करने में, और गुरु जी का ये बहुत बहुत बड़ा योगदान रहा है। अब मैं निवेदन करूंगा श्री गुरु जी हनुमान गिरधारी जी से, जो कि गुरु जी के साथ बहुत समय से जुड़े हुए हैं और रामायण के प्रसार में और रामायण सेंटर के निर्माण में उनका साथ देते रहे हैं। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे गुरु जी के बारे में दो शब्द कहें। गुरु जी गिरधारी जी जी हाँ, हेलो, आप बोल सकते हैं, हम आपको सुन रहे हैं गुरु जी। हाँ, हाँ जरूर। श्रद्धांजलि में सम्मिलित होने का जो मौका आप लोगों ने दिया इसके लिए मैं आभार प्रकट करता हूँ अपनी ओर से, और मेरे पास बैठे हुए हैं श्री अश्विन कतवारू जी की ओर से आपको प्रति आभार प्रकट करता हूँ। पंडित जी के संबंध में तो बहुत कुछ कहना है। मेरा संबंध उनके साथ हुआ जब वे जनता के संपादक थे और निवास स्थान लॉन्ग माउंटेन में था, और हर रविवार को वहाँ पर हिंदी की पढ़ाई होती थी, हम जाते थे तो अक्सर उनसे मुलाकात होती थी। तब से लगभग 1976-77 की बात कर रहा हूँ, उनसे घनिष्ठ संबंध होने लगा और कभी कभार आकर कक्षा में कुछ बातें करते थे, इनसे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता था। जनता पत्र के संपादक जब हुए हुए तो उस हिंदी पत्र का स्तर बहुत अच्छा हो गया और हम अपने विद्यार्थियों से वो पत्र लेने के लिए आग्रह करते थे, इससे बहुत फायदा उनको होता था। जैसे कि सभी जानते हैं कि पंडित जी MBC में साप्ताहिक कार्यक्रम मंथन के दौरान रामायण पर ही आधारित उनके वक्तव्य होता था, इससे हम बहुत लाभान्वित हुए, लोगों को बहुत प्रेरणा मिली और प्रभावित हो करके विशेष करके ये ह्यूमन सर्विसेज की ओर से मेरे ख्याल से प्रथम राम कथा का आयोजन देपीने गांव में हुआ था। मुझे अच्छी तरह मालूम है एक त्रिदिवसीय कथा का आयोजन हुआ था और हमें उसमें भाग लेने का मौका मिला था, तो इतने प्रभावित हुए कि स्वर्गीय धनदेव बहादुर ने कहा कि आज से ये श्री अरुण जी नहीं, हम उनको पंडित अरुण जी कहेंगे। और यहीं से शुरू होता है कि अन्य गांवों में भी ये राम कथा का आयोजन होना शुरू हुआ और लगभग चारों तरफ मॉरिशस में, विशेष करके कुछ कुछ कॉलेजों में विद्यार्थियों को
आकर्षित करने के लिए तो हमें मौका मिला था जब वे यूनिवर्सल कॉलेज में समय समय पर ये कथा करने जाते थे और वहाँ भी हमें उनके साथ जुड़ने का मौका मिला। उनकी सबसे बड़ी देन जो रामायण के मुख्य पात्रों पर जो पुस्तकें उन्होंने लिखी है वो एक बहुत बड़ी देन है। ये तो मैं कहूंगा ये पुस्तकें नित्य पठनीय है। मैं आग्रह करूंगा विशेष करके जो रामायण प्रेमी हैं कि जो पुस्तकें उन्होंने लिखी है रामायण के मुख्य पात्रों पर इसका अध्ययन जरूर करें, इससे लाभान्वित जरूर हुए। रामायण सेंटर का निर्माण इससे उनको यानी कि पुस्तकें लिखी कथा का आयोजन होता था, कथा राम कथा करते थे, इतने से संतुष्ट नहीं हुए तो रामायण सेंटर का निर्माण उन्होंने सोचा और कितनी कठिनाइयों का सामना करते हुए उन्होंने रामायण सेंटर का निर्माण किया। आज हम लाभान्वित सब हो रहे हैं, हमारे लिए बहुत प्रसन्नता की बात है। और जो काम किया आपने आज मॉरिशस को रामायण का देश कहते हैं और लघु भारत में अब अयोध्या का भी हम दर्शन कर रहे हैं। राम मंदिर का निर्माण करके आपने देश से लघु भारत में लघु अयोध्या का भी ये यूनियन पार्क जो है लघु अयोध्या के नाम से पुकारा जाए। मॉरिशस के तुलसी आपको हम कहते हैं। आपकी पुस्तकें जो है मैं विद्यार्थियों से रामायण प्रेमियों से आग्रह करूंगा कि ये पुस्तक जरूर अपनाएं, जरूर पढ़ें और इसके जरिए रामचरितमानस में जो विचार हैं, जो संदेश है वो हमें मिलता जाएगा। ये कोई कहानी की पुस्तक नहीं है मगर रामायण को अच्छी तरह से समझने के लिए बहुत सहायता होगी इन पुस्तकों के जरिए। और जो रामायण संदेश उन्होंने लिखा है वो तो कवि भी थे, उनकी कविता अजय यज्ञिक जी ने गाकर जो हमें सुनाया है उसको भी हमें अपना लेना है। मैं समझता हूं कि ये जो रामायण संदेश उनका है हमको कंठस्थ कर लेना चाहिए। आओ मिलकर साथ चले हम रामायण पत्न्यारा है, इस पर सीता राम चले हैं, हर मानव को प्यारा है। कितना सुंदर, इसको हमको कंठस्थ कर लेना चाहिए। राम मंदिर के निर्माण के बाद मैं ये समझता हूं कि यूनियन पार्क सचमुच एक छोटा अयोध्या बन गया। अंग्रेजी में कहीं मैंने एक वाक्य पढ़ा था, बिहाइंड एवरी मैन देयर इज ए वुमन। ये बहुत सही बात है। जहां तक आज पंडित अरुण जी पहुंचे, जो सराहनीय काम किया है तो उसमें योगदान श्रीमती डॉक्टर विनु अरुण जी का है। हम उनके प्रति बहुत आभारी हैं, कारण कि आज जहां तक
पंडित जी पहुंचे हैं, श्रीमती अरुण जी का बहुत बड़ा योगदान है। रेडियो के कार्यक्रम पंडित जी के अस्वस्थ होने के बाद वो कार्यक्रम भी रेडियो पर वो चला रही हैं, और रामायण सेंटर का लगभग सारा उत्तरदायित्व आप ही संभाल रही हैं, कितना सराहनीय काम करते हैं। तो ज्यादा न कहते हुए हम अपनी संवेदना श्रीमती डॉक्टर विनु अरुण को, उनके दोनों पुत्र श्री अनुराग और श्री अभिषेक को अपनी ओर से संवेदना, और हमारी यही विश्वास है कि पंडित अरुण जी को जरूर सदगति तो होगी ही, परंतु उनकी उपस्थिति अनुपस्थिति हमें जरूर खटकेगी जब हम रामायण सेंटर आएंगे, तो इस पर भी हमें विचार करना है। ज्यादा न कहते हुए मैं संवेदना प्रकट करता हूँ श्रीमती विनु अरुण और परिवार को। ध्यान के लिए धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद गुरु जी गिरधारी जी। जैसा कि आपने कहा, गुरु जी अपने कथा और पुस्तकों के माध्यम से उन्होंने बहुत कुछ किया है रामायण के प्रचार प्रसार के लिए। और अभी हमारे साथ जुड़ने वाली हैं श्रीमती लक्ष्मी बंधन रामधन जी, जो कि हिंदू हाउस के प्रेसिडेंट हैं। मैं सबसे निवेदन करूंगा कि अपना जो एड्रेस है आप 5 मिनट तक रखने की कोशिश करें, क्योंकि समय का भी अभाव हो रहे हैं। तो मैं श्रीमती लक्ष्मी बंधन रामधन जी से निवेदन करूंगा, प्रेसिडेंट हिंदू हाउस। आप सभी को मेरा हार्दिक नमन है। आज हम रामायण के एक प्रसिद्ध विद्वान और प्रचारक श्री राजेंद्र अरुण जी को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं, और मेरे लिए ये बहुत सौभाग्य की बात है कि मुझे व्यक्तिगत रूप से उन्हें जानने और उनसे मिलने का मौका मिला है। मॉरिशस में यदि रामायण के आदर्श जीवित हैं, तो इसके पीछे उनका एक बड़ा मूल्यवान योगदान है। श्री राजेंद्र अरुण न केवल मॉरिशस में बल्कि पूरे विश्व में राम नाम की धुनी रामायण हुए थे। रामायण के विद्वान की हैसियत से उन्होंने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में भाग लेते हुए रामायण का प्रचार किया। 2016 में जब श्री अरुण जी ने नई दिल्ली में भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात की थी, तब श्री मोदी जी ने खुद भारतीय दर्शन के मूल्यों के प्रचार और प्रसार में उनके प्रशंसनीय कार्यों के लिए उन्हें बधाई दी थी। मॉरिशस में उनकी सबसे बड़ी विरासत है यूनियन पार्क में रामायण केंद्र की स्थापना, जिसे 2001 में संसद में पारित किया गया था। इसके निर्माण में पंडित अरुण जी के साथ बहुत स्थानीय और विदेशीय भक्तों, शुभचिंतकों और दाताओं ने साथ दिया। रामायण सेंटर में उन्होंने न केवल राम मंदिर की स्थापना की, बल्कि वहां एक लर्निंग कॉम्प्लेक्स भी बनाया ताकि रामायण के ज्ञान को बांटा जा सके। उनके द्वारा वहां कई गतिविधियां आयोजित की गई, जिसमें भाग लेने का मुझे भी अवसर प्राप्त हुआ। मैं उनके पुस्तकालय का भी दौरा किया, जहां रामायण के साथ साथ हिंदू धर्म के विभिन्न पहलुओं से संबंधित पुस्तकें हैं, जिनमें उनके द्वारा लिखी गई कई शीर्षकें भी शामिल हैं, जिनमें रोम रोम में राम, जग जननी जानकी, रघुकुल रीत सदा आदि शामिल हैं। पंडित जी एक विपुल लेखक थे। भले ही आज वे हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन उनकी पुस्तकालों द्वारा वे हमेशा हमारे हृदय में जीवित रहेंगे। और जहां तक रामायण के प्रचार की बात है,
तो मॉरिशस के इतिहास में पंडित अरुण जी का योगदान स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा। हमारे सहानुभूति पंडित अरुण जी के पूरे परिवार के साथ है। ओम शांति, धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद लक्ष्मी बंधन जी। हम आशा करते हैं कि आगे भी आप रामायण सेंटर के साथ जुड़े रहेंगे और हमारे जो एक्टिविटीज हैं उनमें आपका साथ मिलता रहेगा। अब आगे बढ़ते हुए मैं निवेदन करूंगा श्री विजय मधु जी से कि वे पंडित अरुण जी के बारे में दो शब्द कहें। श्री विजय मधु जी पंडित अरुण के बहुत ही करीबी मित्र हैं, जो कि बहुत बहुत सालों से उनको जानते हैं, उनके साथ रहे हैं। श्री विजय मधु जी अपने आप को अनम्यूट कीजिए। मुझे तो बोलने का, मैं इतना इमोशनल हूँ कि मैं सब ढूंढ रहा हूँ। यही बोलूंगा कि अरुण जी के हमारे मित्र थे, जब से मॉरिशस आए हैं हमारा एक छोटा सा ग्रुप था और हम जो मिशन किए थे उस मिशन में जो हिंदू समाज का, हिंदू संस्कृति का काम करना था, वो अरुण जी उसका गुरु बन गए। रामायण सेंटर के बारे में तो सब लोग जानते हैं, उनका पुस्तक जो लिखे हैं वो भी हम लोग सब जानते हैं, कथा भी जो किए हैं वो सब लोग जानते हैं। मगर मैं ये बोल सकता हूँ कि हम मेरे लिए वो हमारा परम मित्र थे। मैं तो बहुत जगह पर मुझे भी बोलने का अवसर मिलता था, एमबीसी के डीजी था, एमजीआई ओटीआई का भी, तो एक ही आदमी से जो मैं सलाह लेता था, वो जो आके मुझे बताते थे, जो जिसको मैं कंसल्ट कर रहा था हजारों विषयों पर, वो श्री अरुण जी थे। इसीलिए मैं उनको हमेशा गुरु मानते हैं। और इस देश में वो जो काम किए हैं वो तो मैं सोचता हूँ कि भगवान राम ही ने उनको भेजा था यहाँ पर करने के लिए। मैं हमेशा मजाक में भी बोलता था कि देखो तुम तो राम मंदिर मॉरिशस में अयोध्या से पहले बना दिया और इतना सुंदर बनाए। और अभी मुझे याद भी है कि जो रामायण कॉन्फ्रेंस उन्होंने किए थे 1978 में, उसमें पहली बार मोदी जी आए थे, तब वो फुल फ्लेज पॉलिटिशियंस नहीं थे, आरएसएस के वॉकर थे। और अरुण जी का एक बहुत बड़ा काम हुआ इस देश में, आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए, आप म्यूट हो गए हैं, हम आपको नहीं सुन पा रहे हैं। हम आपको नहीं सुन पा रहे हैं जय मधु जी। तो सेटिंग्स में जाना है मुझे, करना है। ठीक है, अब ठीक है, अब ठीक है, ठीक है। अच्छा, मैं ये बोल रहा था कि अरुण जी ने हम लोग को बहुत से संस्थाओं से और व्यक्तियों से भारत में मिलाया है। हमारे दोस्त लोग है कितने भारत में, उनका जितने दोस्त लोग थे बड़े बड़े जगह पर थे, सबको संपर्क अरुण जी ने कराया। और किसी टेक्निकल वजह से हम उनको खो, ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है, नहीं आप अनम्यूट कीजिए। हाँ अभी ठीक है, ठीक है, बात कर सकते हैं। मैं बोल रहा था कि अरुण जी ने भारत में हमने जितने लोग थे मॉरिशस में अपने दोस्तों से मिलाया, और उनके दोस्त जो थे बहुत काम करते थे भारत में। बस सबसे बड़ा संस्था से जो से हम लोग जुड़े वो थे आरएसएस, बहुत सी सबसे नंबर वन से लेकर कितने आरएसएस के मेंबर सब लोग यहाँ पर आए रहे, उनसे हम लोग जुड़े, आज तक जुड़े हुए हैं। और ये कार्य
करते रहेगा और ये सबसे इटर्नल रहेगा। सब लोग सोचते हैं कि अरुण जी अभी हमारे बीच में नहीं है, मगर मैं तो ये नहीं मानता। मैं तो सोचता हूँ कि अरुण जी अभी है, हमेशा रहेगा। रामायण सेंटर है, उनका राइटिंग्स है, और हम तो उनके कथा तो हम अपने बच्चों लोग से भी बोलेंगे और सब लोग बोलेंगे कि ऐसा आदमी जो मॉरिशस में आया, मैं सोचता हूँ कि जैसे गांधी जी आए थे एक बार, डॉक्टर आए थे, ऐसे ही अरुण जी मॉरिशस आए, हम लोग का भला किए हैं, समाज को भला किए हैं। और मैं सोचता हूँ कि उनका कार्य जो है, उनकी धर्मपत्नी, उनके बच्चे, उनके दोस्तों सब मिलके ये कार्य कर, ये कार्य हम आगे बढ़ाएंगे। उनके दो दिन जाने से पहले मुझे उनसे बात करने का सौभाग्य हुआ था। मैं तो उसके यही बोल रहा था विनु जी से कि आपने उनको तो कहाँ से निकाल कर ये कर दिया, अब आगे जाना है। वो बोल रहे थे कि मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, तो मैंने कहा लिखने की जरूरत नहीं है, टेक्नोलॉजी है, आप बोलते जाइए, फिर और कथा हम लोग सुनेंगे आपसे। मगर क्या करें, अब उनके नाम उनके मुंह से तो नहीं सुनेंगे, मैं जो लिखे हैं, जो उनके कार्य है और उनके पत्नी अभी है, सबको साथ मिलकर वो कार्य को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद विजय मधु जी। और जैसा कि आपने कहा, गुरु जी हमारे साथ नहीं है, पर जब तक रामायण सेंटर रहेगा और जब तक रामायण की बात चलेगी मॉरिशस में, उनका नाम अमर रहेगा। और मैं अब निवेदन करूंगा श्री डॉक्टर निरंजन गोपी जी से, जो कि रामायण सेंटर के ट्रस्टी रह चुके हैं और उन्होंने गुरु जी का बहुत साथ दिया है, उनको उनके मित्र रहे हैं। डॉक्टर गोपी, कैन यू प्लीज ज्वाइन? Yes, can you hear me? Yes. Yes, Jai Shri Ram to everybody. I am thankful for this opportunity to pay homage to Pandit Arunji directly. I wrote a little homage to him in the Mauritius Times during the week that he left us. But this opportunity is a more sort of concrete one. And I would like to start by saying that I think it would be correct to say that Panditji lived and breathed Ram and Hanuman. You know, jaise ke unki Rom mein, you know, Hanuman ji and Ram, Sri Ram, base hue the. And I think that why I'm saying this is because to me, this came through in his passion, you know, for delivering his Ram Kathas. And he had this unique style of, you know, explaining the Dohas and especially reciting the Dohas. I don't think I have heard anyone do it in Mauritius in this way. He was so forceful and so poetic in the way that he recited these dohas, you know, they have stuck in my mind. And from time to time, when I read the Ramayana, the dohas I have tried to imitate, but of course it is impossible. But all the same, this is a, you know, a glorious example of somebody who was really passionate and how this was expressed in his rendering of the dohas. That is number one. The second point about his Ramayana renderings is that he was able to relate the lessons of the Ramayana to to daily living. It wasn't an abstract thing for him. You know, the Ramayana had lessons and teachings for all of us living in this world on a daily basis. And during his Ram Kathas, that is what, you know, he emphasized. And that is why his Ram Kathas have such an enduring appeal. The second point I would like to make is regarding the Ramayana Center, of course, which is his greatest legacy in Mauritius and to the world, I think. And I'm very happy to have been associated with him from the very start,
from the very inception of the Ramayana Center. And I remember how we used to meet after the passage of the bill, Ramayana Center, that became the Ramayana Center Act, how we started meeting in Maibo at Mr. Gangu Singh's place, which had put at our disposal. And I used to take him and Vinuji, and we used to travel to Mayburg and hold the meetings there Saturday afternoons. I think it was once a month. But the most interesting thing happened because at that time we were planning the learning complex, and we had it in our mind that we would set up this first phase, the learning complex, but we had to do fundraising. And I remember that we didn't have much in the kitty. And I wrote an article in the Mauritius Times about the project. And a few days later, I got a call from Dr. Budhan Tilak, who asked me to meet him. And when I went to meet him, I had never met him before. And he mentioned this article, and he said that he had read that we were planning to build the center and he would like to contribute. And so I was very happy. And he mentioned a sum, which to us, to me at that time, you know, was astronomical because we had virtually nothing. And he said that he would like to do this in memory of his late wife who had left, I think, the year before. So I said, look, I can't tell you anything about this. It is not a decision that I can take, but I welcome. I'm very happy about your offer, and I will pass the message to Panditji. So when I told this to Panditji, eventually, and to cut a long story short, Panditji went and met him, and that is how he made the big donation that allowed us to start to kickstart the project of the first phase. That means the learning complex of the Ramayana Center, which justifiably, of course, is in the name of Lady Rizia Tilak. And the second point I would like to mention about the Ramayana Center in my association with Arunji is that when he decided to that we should compile the parliament debates on the Ramayana Center bill in the form of a book, and which he called which he would call Ramayana in Parliament, which was to be in English, he assigned me this task of and I was very happy to be able to do that, and hence the book Ramayana in Parliament, which I edited, of course, with his supervision. And the second thing is that when we had the task force, I think it was 2014 or 15, for Mahashivaratri, and Ramayana Center was represented there by Arunji and myself. And then the Minister Bechu asked that we should have talks on Hinduism during the period of Mahashivaratri, and Swami Pranava of Chinmaya Mission was to talk for the first few days, and then there would be a void. So he wanted that we should continue to talk about something about Hinduism. So Ramayana Center, accepted. Arunji said, we will take up this challenge. And then he asked me if I could do that. So I said, okay, no problem. So I did that, and I gave a series of talks in French. And then later he said that we should put this in book form. So after discussion with him, I put this in book form in English, and thus the book Hinduism Explained, which was a publication of the Ramayana Center, was, published by this Prabhat Prakashan, and which, of course, has sold, nearly 1,000 copies. And this, of course, along with all his books, which are rich in learning and teaching about the characters of the Ramayana. Of course, there's lots more to say, but I think because given the short, period of time that, we are each being allocated, I think this will suffice for the time being, but it gives you a picture of the dimension of the man who left his country
to come and set up in Mauritius the Ramayana Center and propagate not only the Ramayana, but Vedic culture and Hindu dharma in a way that you know, has left a permanent imprint in our country. And for this, we all should be grateful. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Gopi. And indeed, we are running short of time. So I will request our next speaker, Sri Rajnarayan Gatiji. आप अपने आप को इनव्यूट करके बात कर सकते हैं. वी ट्राई टू कीप इट शॉर्ट, पांच पांच मिनट का समय लेकर बात करें. बहुत बहुत धन्यवाद श्री गति जी. धन्यवाद आपको, सभी को हार्दिक अभिवादन. मैं व्यक्तिगत रूप में अपने आप को बहुत सौभाग्य अपना समझता हूं, क्योंकि मेरा जो रामायणा सेंटर से विशेष संबंध रहा है, सन 2002 की बात है. मेरे घर पर विवाह था मेरी बड़ी लड़की का. अनिरुद्ध जगन्नाथ जी उस समय प्रधानमंत्री थे, सन 2002 की बात कर रहा हूँ, आए थे विवाह में. साथ में उनके सुपुत्र भी आए थे, प्रवीण जगन्नाथ जी. और विवाह के बाद हमने कहा चलिए घर में अंदर चाय पीते हैं. तो चाय पीते समय अरुण जी भी साथ में थे, उनको भी हम ले गए. तो वहां पर अरुण जी ने बात छेड़ी प्रधानमंत्री जी से कि देखिए, हम लोग यहाँ पर एक रामायण केंद्र बनाना चाहते हैं, तो थोड़ी जमीन चाहिए हमको. तो अनिरुद्ध जगन्नाथ जी जो प्रधानमंत्री थे, उन्होंने कहा क्यों नहीं. तो अपने पुत्र को उन्होंने संकेत किया, पास में बुलाया, कहा देखो ऐसा ऐसा है. वो कृषि मंत्री थे उस समय, प्रवीण जगन्नाथ जी. तो कहा रोसबेल में देखो, अगर एक टुकड़ा कहीं वो है तो उनको दे दिया जाए. और तुरंत वहीं से कार्रवाई आरंभ हुई. और मैं अपने आप को मतलब भाग्यवान समझता हूँ कि इस कार्य में थोड़ा मेरा भी सहयोग है. हमारे घर पर यह बात चली थी और उसके बाद तो फिर रामायणा सेंटर का इतिहास सभी को पता है. अरुण जी को हम जानते हैं जब से वो मॉरिशस आए थे 73 में, बालेश्वर अग्रवाल जी के साथ. और मैं जुड़ा हुआ हूँ आर्य समाज के कार्यों से, तो जो सम्मेलन हुआ था 73 में तब से, परंतु उतना घनिष्ठ, उतना संबंध करीब का नहीं था हमारा. पर धीरे धीरे हम लोग इतने करीब आ गए. एक यहाँ पर सेवा शिविर नाम से हम लोग एक संस्था में कार्यरत थे, गिरधारी जी सब जानते हैं, कई और मित्र हैं. उस समय स्वामी जी, फिर उसके बाद कृष्णानंद जी चले गए भारत वापस. तो अरुण जी हमारे बीच में एक वरिष्ठ, जो एक बड़े भाई के रूप में थे, तो एक तरह से अभी मधु जी ने बताया, जो एक मार्गदर्शन किया हमारा. और उसके बाद हम सब जो उनके साथ में रहकर हम लोग कार्य करते रहे. और इस तरह से फिर हम जब गए पढ़ने, व्यक्तित्व में गया 77 में भारत में पढ़ने, 3 वर्ष तक मैं रहा. और मधु जी ने भी बताया कि भारत में जितने उनके मित्र थे, तो 3 वर्ष मैं दिल्ली में रहा. अरुण जी भी आते थे तो उन्होंने मुझे संपर्क कराया RSS का जो वहां पर मुख्यालय है झंडेवाला में. प्रत्येक रविवार को मैं जाता था वहां, जब यूनिवर्सिटी की छुट्टी होती थी. चमनलाल जी थे और कई उनके मित्र हैं, वेंकटा जी हैं, कई प्रभात जी हैं, इन सब से हमारा संपर्क हुआ. और मुझे लगा कि मैं दिल्ली में नहीं हूँ, मैं मॉरिशस में हूँ, अपने घर पर ही, क्योंकि इन लोगों से इतना हमको प्यार मिला. फिर इसके बाद हम लौटे तो फिर साथ में हम लोग कार्य करते रहे. अरुण जी जो हम, मैं बचपन से राम कथा प्रवचन भाषण सुनता आ रहा हूँ. मुझे लगता था ये कोई किस्सा कहानी है बचपन से, मतलब जो सीमित बुद्धि में हमको ये समझ. लेकिन जब अरुण जी ने प्रारंभ किया एक कथा का जो उन्होंने सुनाना, तो एक अलग उनका अंदाज, एक अलग शैली, एक अलग स्टाइल में, एक अलग दृष्टिकोण से, तो वो अलग एक रामायण का, एक रामचरितमानस का एक अलग उन्होंने प्रारूप हमारे सामने प्रस्तुत किया. और उसके बाद हम सभी जानते हैं कि केवल मॉरिशस में नहीं, विश्व भर में, अधिक न कहते हुए सभी लोगों ने उनके बारे में बहुत कुछ कहा. सभी लोग जानते हैं, मेरा व्यक्तिगत रूप में, मेरे परिवार का जो है, बहुत ये सौभाग्य है कि हम लोग इस परिवार के करीब में आए और उनके संरक्षण, उनके साथ रह करके भी काफी हम लोगों ने जीवन में ज्ञान प्राप्त किया, प्रगति की. और इसके साथ मैं अंत में यही कहना चाहूंगा कि देखिए, रामायणा सेंटर है, हम अरुण जी के बारे में आज बोलेंगे, कल बोलेंगे, परसों बोलेंगे. मेरा एक विनम्र सुझाव है,
अगर हो सके तो रामायण सेंटर को उसका जो नामकरण किया जाए, तो अगर हो सके आप लोग इस पर विचार करें जो कमेटी के लोग हैं कि रामायण सेंटर को अरुण जी का नाम दिया जाए, और इसके बाद अगर वो पारित होता है तो पंडित राजेंद्र अरुण रामायण सेंटर अगर हो सके उसका नाम दिया, और अगर ये ना हो पाया तो कम से कम एक छोटी सी उनकी प्रतिमा, एक छोटा सा एक जो है एक छोटी मूर्ति वहां पर लगाई जाए, एक कोना बनाया जाए राजेंद्र अरुण कोना, ताकि लोग देखें उनको। कई लोग हमारे बाद जो उनको जिन्होंने उनको देखा नहीं है तो देखेंगे किस प्रकार से वो उनका जो था स्वरूप था, तो देखेंगे कि ये अरुण जी। और इस तरह से मैं समझता हूँ यह एक सबसे श्रेष्ठ उपाय होगा उनको श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए, उनके कार्यों को जो है और उस तरह से सम्मानित करने के लिए, उनकी स्मृति को और अमर बनाने के लिए मेरा यह विनम्र जो यह सुझाव रहेगा। मैं आप सबों को हार्दिक धन्यवाद देना चाहूँगा, मुझे अवसर दिया दो शब्द कहने के लिए, क्योंकि अगर मैं आज इस मंच पर नहीं होता तो मुझको बहुत ही दुख होता, क्योंकि जितने वर्षों से हम लोग साथ में जुड़े हुए हैं विनू जी पूरे परिवार के साथ, तो मैं समझता हूँ कि अगर हम लोग श्रद्धांजलि सही रूप में उनको समर्पित करना अर्पित करना चाहते हैं तो इस मेरे जो नम्र सुझाव है उस पर ध्यान दीजिएगा। आप सभी को परमात्मा धैर्य प्रदान करें, और ध्यान के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति। बहुत बहुत धन्यवाद श्री गति जी, और जैसा कि आपने सुझाव दिया, मैं आशा करता हूँ कि रामायण सेंटर के जो सदस्य हैं वो लोग इस पर विचार करेंगे, और मुझे मुझे लगता है कि वो कुछ ना कुछ जरूर करेंगे, क्योंकि हम जहाँ तक हो सके गुरु जी की प्रतिमा को, मतलब गुरु जी को उनका नाम जो है हम चाहते हैं कि वो स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाए रामायण सेंटर के साथ। और अब मैं निवेदन करूँगा श्री गुरुदेव सिंह हरिनाग जी से, वो भी रामायण सेंटर के ट्रस्टी रहे हैं और पंडित राजन अरुण जी से बहुत समय से जुड़े हुए हैं। मैं निवेदन करूंगा कि वे अपने आप को अनम्यूट करें और गुरु जी के बारे में दो शब्द कहें। श्री हरिनाग जी, श्री हरिनाग, जय श्री राम। जय श्री राम। प्रकाश, आवाज आ रही है प्रकाश जी? हाँ हाँ आ रही है, पर आप दिख नहीं। सर्वप्रथम मैं ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को धन्यवाद देना चाहूंगा मुझे इस कार्य में भाग लेने के लिए। मैं अपने और अपने परिवार के तरफ से श्री गुरु जी के श्री चरणों में प्रणाम करते हुए उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। गुरु जी के बारे में तो जितना भी कहा जाए वो तो कम ही है। जितने सारे वक्ता थे सब लोग तो गुरु जी के बारे में बात करते रहे। मैं तो सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि गुरु जी का कथा जहाँ जहाँ होती रहती थी मैं पहुंच जाता था वहाँ। वैसे मेरी व्यक्तिगत रूप से उनसे परिचित हुई 1998 में जब हिंदू महासभा में उनका राम कथा चलता था, जैसे पंडित गिरीश ने कहा कि लंच टाइम में पब्लिक ऑफिसर्स के लिए वो कथा चलता था, तो हम उसमें जुड़े हुए थे। फिर कुछ सालों के बाद गुरु जी का एक मेरे प्रति एक स्नेह हुआ, मैं स्नेह ही कहूँगा, क्योंकि उन्होंने मुझे प्रस्ताव रखा कि मैं रामायण सेंटर का ट्रस्टी बन जाऊँ। पहले तो मुझे घबराहट हुई थी, फिर अगले दिन जिस दिन कथा थी उस दिन फिर से उन्होंने मुझे ये प्रस्ताव रखा, तो मैं इनकार नहीं कर पाया। बाद में धीरे धीरे हमारा संबंध बढ़ता गया, और जब मैं अपना रिटायरमेंट लिया 2015 में, तो हमारा संबंध, हमारा जो सिलसिला था वो एकदम गहरी हो गई, और हर रोज हम मिलने लगे। यहाँ तक कि जब राम मंदिर का देखो तो क्या हुआ। हाँ हम सुन रहे हैं आप हरिनाग जी। हाँ मैंने कहा सुनाई दिया आपको? हाँ दे रहा है, आप बात कर सकते हैं। तो 2002 से हम थोड़ा ज्यादा करीब हो गए, फिर उसके बाद धीरे धीरे लगभग हर सप्ताह तो भेंट होती रहती थी रामायण सत्संग में वहाँ हिंदू महासभा का। फिर
2015 में जब मैंने रिटायरमेंट लिया अपना, तो हर रोज मुलाकात होने लगी। मैं अपने सारा समय उनको अर्पित कर दिया, उनके साथ हर रोज मिलने लगे रामायण सेंटर का कार्यक्रम करने के लिए। हाँ, आवाज आ रही है प्रकाश जी? हेलो, आवाज आ रही है, पर और एक फोन शायद आपके पास ऑन है, इसलिए कुछ इंटरफेरेंस हो रहा है। अब ठीक है? अब ठीक है। हाँ, तो 2015 से जब मैं अपना रिटायरमेंट लिया, तो रोज उनसे मिलने लगे और हमारा हेलो हाँ बात कर सकते हैं जी। हाँ बात कर सकते हैं। जब रामायण सेंटर का मंदिर बनने वाला था, तो हम हर रोज गुरु जी के साथ रहते थे, उनका हौसला बढ़ाते थे और चंदा इकट्ठा करने के लिए साथ में जाते थे। बहन जी थी, गुरु जी थे और मैं, जहाँ जहाँ जाना होता था हम साथ में जाते थे। तो एक तरफ से मुझे थोड़ा गौरव होता है कि मैं उनके साथ जुड़ा रामायण सेंटर के साथ माध्यम से, और राम मंदिर बनाने में थोड़ा सा उनके साथ उनको सहयोग दिया। मैं तो इस संबंध को इतनी समय के लिए नहीं समझता हूँ, मैं तो समझता हूँ ये रिश्ता जो है जन्मों का है हमारा। कुछ समय के बाद पिछले साल मुझे एक पर्सनल मैटर के लिए मुझे थोड़ा दूर होना पड़ा रामायण सेंटर से, लेकिन उन लोगों के साथ जुड़ा ही रहा। कुछ समय के बाद गुरु जी का जब उनका स्वास्थ्य बिगड़ने लगा, तो एक शनिवार दो दिन पहले उनका निधन होने से पहले दो दिन पहले आप भी गए थे प्रकाश जी, वहाँ भेंट हुए थे गुरु जी के स्थान पर, तो आप तो चले आए लेकिन हम काफी दूर देर तक रहे। लगभग 5:30 बज रहा था, तो मैंने कहा गुरु जी से अब मैं मुझे जाना है। तो गुरु जी ने कहा ऐसे कैसे जा रहे हैं, चाय पीकर चले। तो एक कप चाय हुई, लेकिन उस समय किसको पता था कि चंद घंटों के मेहमान वो हमारे बीच में है। जब मंडे को मुझे वो समाचार मिला, तो मुझे मेरे जैसे मेरे पैर से जमीन फिसल गई, मैं तो बैठ गया। जब पत्नी जहाँ आकर बताई तो फिर हौसला लेकर उनके घर पहुंचे। बड़ी दुख की बात होती है ये, तो एक सच्चाई हमें कबूल करना होगा, स्वीकार करना होगा कि जो आया है उसे जाना है। लेकिन एक गौरव ये है कि गुरु जी जो लीगेसी छोड़ गए हैं, जो रामायण सेंटर का निर्माण करके गए हैं, वो हमारे लिए, हमारे देश के लिए एक बहुत गौरव की बात है। और सिर्फ मॉरिशस के नहीं, पूरे विश्व में ये यूनिक है। तो मैं आशा करता हूँ ये जो कार्य गुरु जी ने शुरू किया था वो आगे बढ़ता रहेगा। जो कमेटी है वे लोग इसको आगे और बढ़ाएंगे, और बहन जी है, बहन जी तो सक्रिय रहती ही है, उनका भी काबिलियत बहुत है। उनके साथ में उनके जो लोग जुड़े हुए हैं, हम भी साथ में रहेंगे, लेकिन जो कमेटी मेंबर्स हैं उन लोगों को हौसला बढ़ाना चाहिए। बस इसी के साथ मैं फिर से गुरु जी को प्रणाम करते हुए उसको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ, और पूरा परिवार, अरुण परिवार को अपना सहानुभूति प्रकट करता हूँ। जय श्री राम, ओम शांति शांति शांति। बहुत बहुत धन्यवाद हरिदास जी। हम कोशिश करेंगे अपनी ओर से कि गुरु जी के कार्य को आगे बढ़ाते रहेंगे। और अभी मैं निवेदन करूंगा श्री विजय जसवाल जी से, जो कि यूएसए से बोल रहे हैं, और अभी वहाँ पर काफ़ी देर हो चुकी है, तो बहुत समय से जुड़े हुए हैं, गुरु जी के बहुत घनिष्ठ मित्र रहे हैं। श्री विजय जसवाल जी, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। हाँ, थैंक यू सो मच फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। कैन यू हियर मी? यस, वी कैन हियर यू। यस, सो आई हैव बीन एसोसिएटेड विद अरुण जी फॉर नियरली 5 decades. I met him when he came to Mauritius in 73. We
develop a special rapport for various reasons. First of all, he was a wonderful person. Secondly, we came from the same region in India. My ancestors came from Faizabad district. And that the village they came from is very close to where Arunji was born and raised. So we would also speak at times, Avadhi. And he was so good-natured. He will correct me. He said, "You're not speaking Avadhi. It is Bhojpuri." And we'll, of course, we'll laugh. So that was Arunji. As a person, he was a person to go to. If you had any issue, any challenge at whatever level, talk to him. And he would be attentive. He will, as if own the problem, and come up, let's say, with workable solutions. I was reading a book on him, Ram Kaj Karibeku author, and the tribute people have paid to him, that's very touching, you see. And one of his colleagues at Quality Beverages, he said he was a problem solver at work. Any kind of problem people will go to. So as a person, you see, he was a, you know, unassuming, courteous, calm, and, you know, always paid attention to what others' needs were. A selfless, truly selfless person. It will be fitting to also kind of revisit, if you like, you know, the monumental work he has done in his life. Firstly, of course, it is definitely one of the great achievements of his, the Ramayana Center itself. And the beautiful temple, I visited that temple, you see, a few times. It has gotten better. It's a small, beautiful, you know, complex, a wonderful temple. It speaks of his devotion, his ability, and his organizational skills to mobilize, let's say, people and resources to build institutions. The second would be the monumental piece of work he has left behind as an author, a scholar. He gifted, you see, two of his books. The very first book, you see, he gifted me is Harikatha Anant. What an insight he provided, you see, into Ramayana and Ram. He never stopped. He went on to author some dozen books. I have had the opportunity to glance through a few, and I plan to read all of them, you see. Now that I cannot hear from him, I must learn from his books. I kept in touch with Arunji and his family. I was talking to Renu, Ashu, and Anurag in the closing weeks of his lives. I thought, you see, he will survive. You know, last I heard, you see, that he was doing better and coming home. And I was planning to visit with him and his family sometime in October this year. That's not going to happen. I'll visit, but Arunji will not be there. I take this opportunity to pay my condolences to Renu, Anurag, and Ashu. Your loss is my loss. And Sheila, Avinash, and Sweetie join me in paying our deepest condolences. Arunji is no more with us, but his legacy will live on. Thank you for this opportunity. Thank you, Mr. Bijay Jaswal. We appreciate your kind words, and thank you for your participation. Abhi main nivedan karunga Shri Premchand Bhushawan ji se, MSK, CSK, President Human Service Trust. Unko kuch technical problem tha, wo nahi jur paaye the, abhi humare saath hain, main unse nivedan karunga. We apne aap ko unmute karke baat kar sakte hain, Shri Premchand Bhushawan ji. धन्यवाद प्रकाश जी. हमारे सभी मित्रों को प्रणाम करते हुए पंडित राजेंद्र अरुण जी को याद कर रहे हैं, स्मरण कर रहे हैं सभी लोग, और हमारे मित्र मंडली जो हैं
अभी वास्तव में ये हमारे मित्र मंडली का एक अटूट हिस्सा थे। जब से भारत से ये आए हैं, उन दिनों मैं भारत में था, मैं आ गया लौटा 1975 में, तब से उनसे मुलाकात हुई और उस दिन से लास्ट दिन तक हम लोग जुड़े रहे। भले ही रोज बात नहीं करते थे लेकिन मन से कहीं किसी प्रकार से जुड़े रहते थे और कभी भी मिलते थे तो वही स्नेह, वही प्यार, वही हमारा पंडितवा ऐसे ही याद करते थे। अभी हमारे मित्र मंडली में जो लोग हैं, सभी लोग, मैं देखा विजय ने बात किया, जयसवाल वो हमारे अंतरंग ग्रुप में से है, विजय मधु है, राजनारायण गति है, ये सब साथ में तो है ही और कई अन्य लोग हैं जो कार्य को शुरू होते देखा, उसका बीज बोते हुए देखा कि कैसे रामायण राम कथा के पंडित बने ये और कैसे रामायण सेंटर का निर्माण हो गया और कैसे विनू जी के साथ दोनों बच्चे छोटे छोटे थे कैसे बड़े हुए, सब हंसते गाते खेलते सत्संग करते बड़े हुए। परंतु 1984 में जब धनदेव जी ने इसको अरुण जी को कहा कि पंडितवा तुम बहुत अच्छा कथा सुनाते हो, तुम शुरू करो राम कथा, ये तो वास्तव में कृष्ण भक्त थे, बहुत लोग नहीं जानते होंगे ये भगवान कृष्ण के भक्त थे, परंतु जब रामायण का पाठ शुरू किया, राम कथा शुरू की 1984 में, पहला गांव देपीने में जो आयोजन किया था ह्यूमन सर्विस ट्रस्ट ने, वहां से समझिए बीज आरोपण हो गया, फिर ये बहुत बड़ा दरखत बन गया, पेड़ बन गया, बहुत फल देने लगा खूब। ऐसे हमारे अरुण जी साथ में, विनु जी खड़ी रही हर एक पल में, हर एक समय इनके साथ में खड़ी रही, अंत समय तक खड़ी रही और दोनों बच्चे भले ही यहाँ मॉरिशस में नहीं होते थे लेकिन जुड़े रहते थे, हर समय जुड़े रहते थे। इनकी नातिन है जो उस दिन बात की थी, बहुत ही भावुकता से, बहुत ही मार्मिक रूप से अपना संदेश दिया दादा के प्रति, तो ये तो एकदम ही अनुकरणीय है। अभी दोनों बच्चे हैं, मैं देखा अनुराग उस दिन बात कर रहा था, बात करते करते बिलख बिलख के रो रहा था। ऐसे अरुण जी सबके दिल में एक कैसे बोलूं, चोट पहुंचा के तो नहीं गए पर प्यार के मारे अपना घर करके गए थे और उस घर में अरुण जी का बहुत बड़ा स्थान बन गया है सबके दिलों में और हमारे संस्था जो है वो तो याद करते रहते हैं। वो तो पीछे मैंने बोला कि हमारे सखा थे, हम लोग सुदामा समझिए, वो कृष्ण थे, ऐसे सखा, इतना प्यार। और अभी देख रहा हूँ कि उनके जो चित्र है, तस्वीर है, सीधे आंखों में देख रहा है, जैसे कि सुन रहा है व्यक्तिगत हमको और अभी मुस्कुराएंगे ऐसा लग रहा है। मैं ज्यादा नहीं कहूँगा, हमारे जितने मित्र मंडली हैं सब जानते हैं हमारा स्वभाव और हमारे जो अरुण जी के प्रति प्यार था, स्नेह था, वो अटूट है और हमेशा रहेगा। और जैसे आप सब लोग जानते हैं कि रामायण सेंटर वहाँ पर निर्मित है, रामायण सेंटर में राम मंदिर जाएंगे तो अरुण जी के स्मरण करेंगे, भगवान से प्रार्थना करेंगे, भगवान राम से, कि अपने चरणों में उनका स्थान एकदम से कंफर्टेबल, एकदम से सुरक्षित रखें। ओम शांति शांति शांति। बहुत बहुत धन्यवाद प्रेमचंद झावन जी। और जैसे आपने कहा, गुरुजी का जो कंट्रीब्यूशन है वो, उसको हम कोई भूल नहीं सकता उसको। और अब हमारे साथ जुड़ेंगे श्री गोकरण सिंह रामजीत जी। मैं सबसे निवेदन करूंगा कि समय के अभाव के कारण अपना जो भी इंटरवेशन है आप 5 मिनट कम से कम बोलने की कोशिश करें। भाई रामजीत जी, अपने आप को अनम्यूट कीजिए। आप सभी को जय श्री राम। रामायण सेंटर मॉरिशस के
अजत रामायण मानमग्य श्री राजेंद्र अरुण गुरु जी के श्रद्धांजलि समारोह में हम सभी गुरु जी के स्नेही परिवार के एक साथ उपस्थित हुए। गुरु जी से मैं पहली बार एक समारोह में मिला था और बहुत प्रभावित हुआ। गुरु जी का राम कथा सुनकर ऐसे ही मैं गुरु जी की कथा प्रवचन में जाने लगा और गुरु जी से मेरा रिश्ता एक मीठ एक बड़े भाई और रामायण गुरु के रूप में ये रिश्ता इतना मजबूत हुआ हो गया। फिर गुरु जी ने मुझे भी राम जी की सेवा को अवसर दिया और रामायण सेंटर के मेंबर बना दिया। गुरु जी हमेशा राम कथा को जन जन तक पहुंचाने के प्रवचन में प्रवचन किया और वो हमेशा ही राम जी के कार्य में लीन रहा करते थे। श्री अरुण जी हमारे अभिन्न मित्रों में से एक थे जिसका वर्णन कर पाना मुश्किल है। श्री गुरु जी अरुण सहज सरल मिलनसर मृदुभाषी हसमुख स्वभाव के धनी थे। वे सामाजिक कार्य में और श्री राम जी की कार्य क्षेत्र में एक नई क्रांति का प्रादुर्भाव किया और मॉरिशस में राम मंदिर रामायण सेंटर की स्थापन किया। श्री गुरु जी एक लक्ष्य ये भी था, राम काज कहीं बिना मैं कहां विश्राम। हमारे श्री राजेंद्र अरुण जी मॉरिशस के एक तुलसी भी कहा जाते हैं जिन्होंने जन जन तक राम कथा को पहुंचाने में हमेशा प्रगस्थित रहे और गुरु जी भले हमारे बीच नहीं है पर हम लोग एक के हृदय में गुरु जी का संदेश उनका प्रेम गंगा के अविरल तरंग के तरह से हमेशा बहता रहेगा। इस जीवन अंतिम सत्य यही है श्री राम जी के चरणों में लीन हो जाना, लेकिन हमारे गुरु जी श्री राम कार्य को पूर्ण करके उनके परम धाम को पा गए। ये तो प्रभु का विधि का विधान है। सुनहु भरत वाणी प्रभल भला कहा मुनिनाथ हानि लाभ जीवन मरण यश अभ्यास विधि हाथ। और भगवान से यही प्रार्थना है गुरु जी की आत्मा को भगवान श्री राम अपने श्री चरणों में स्थान दें और उसको आत्मा को शांति दें। जय श्री राम। बहुत बहुत धन्यवाद रामजीत जी। हम निवेदन करेंगे श्री ध्यान धनुपचंद जी से कि वे गुरु जी के बारे में दो शब्द कहें। धनुपचंद जी, हाँ सभी विद्वान वक्ताओं को नमस्ते। राजेंद्र अरुण की स्मृति में श्रद्धांजलि के आयोजकों को साधुवाद। सदैव राजेंद्र अरुण के बारे में बोलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, मैं आभारी हूं। बड़ी दुख की बात है कि आज वे हमारे मध्य नहीं है। राजेंद्र अरुण जी एक सफल पत्रकार थे और सबसे पहले कृष्ण भक्त थे और स्वामी विवेकानंद के प्रति उनके मन में विशेष श्रद्धा थी। बाद में वे राम भक्त बने। जब वे कथा बांटते थे तो लोग भाव विभोर हो जाते थे।
और जब उनका मंथन कार्यक्रम चलता था तो लोग बड़े चाव से श्रवण करते थे, इसीलिए राजेंद्र अरुण जी को मॉरिशस का तुलसी कहते हैं। वे रामायण कथा रेडियो टीवी कार्यशाला देश के कोने कोने में जाकर के प्रवचन सत्संग करने के कारण ही उसने मॉरिशस को अवध बना लिया। उनसे मिलना एक संयोग नहीं, मैं तो बोलूंगा भगवान राम की कृपा है। ऐसे में एक दो बार मिल चुका था, लेकिन कब वो मेरे घनिष्ठ मित्र बन गए, पथ प्रदर्शक बन गए, प्रेरक बन गए, मेरे गुरु भी बन गए। 1990 में सरकार की ओर से विश्व रामायण सम्मेलन का आयोजन हुआ था। उस समय तत्कालीन शिक्षा मंत्री जी अध्यक्ष थे और संस्थाओं की ओर से राजेंद्र अरुण जी, ये श्री सांबन जी, धनदेव बहादुर जी आते थे और मैं उस समय कोऑर्डिनेटर था। तो मुझे याद अच्छी तरह कि ललन प्रसाद को मैं कार में लेकर के जा रहा था, मैं ऑफिस का काम कर रहा था तो मैं दुविधा में था, लेकिन तुरंत राजेंद्र अरुण जी आते हैं, जब मैं हूं तो आप चिंता क्यों करते हैं धनुकियां जी। जानते हो वो कार्यक्रम सरकारी कार्यक्रम था, लेकिन राजेंद्र अरुण का जो सहयोग मिला मानो कि वो शिक्षा मंत्रालय का एक वरिष्ठ अधिकारी है, कार्य संभालते रहे, स्वागत करते रहे, अतिथियों का मतलब ठहराव के बारे में सब प्रकार का पूरा सहयोग देते रहे। मुझे अच्छी तरह याद है कि एक डर्बन में साउथ अफ्रीका में एक रामायण सम्मेलन होने जा रहा था, बहुत से राम भक्त लोग मॉरिशस होकर के जा रहे थे। बहुत लोगों को पता नहीं कि राजेंद्र अरुण जी लाभ उठाते हुए उसने एक मिनी हनुमान कॉन्फ्रेंस, मतलब लघु हनुमान कॉन्फ्रेंस का आयोजन हिंदू हाउस में किया। उसमें बीज वक्ता राजेंद्र अरुण थे, उनका सार गर्भित भाषण हुआ, ललन प्रसाद जी अतिथि वक्ता थे और अन्य विशेष वक्ता लोग थे, और मुझे उसने कहा कि आप कार्य संचालन के मंच संचालन किए। उनकी प्रेरणा से मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ। यही नहीं, मुझे अच्छी तरह याद है 2002 में एक रामायण सम्मेलन हुआ था मॉरिशस में। पहला सम्मेलन था बाली में, दूसरा सम्मेलन था मलेशिया में, तृतीय सम्मेलन मॉरिशस में हुआ था। उस समय मतलब हिंदुत्व मूवमेंट की ओर से आयोजन हुआ था, तो हिंदुत्व मूवमेंट के प्रधान थे दत्तमन जी और उप प्रधान थे राजेंद्र अरुण जी। जो अकादमिक कमिटी थी उसकी बहन जी अरुण जी संभाल रही थी और मैं उसके साथ मंत्री का पद संभाल रहा था। तो मुझे अच्छी तरह याद है प्रदर्शनी, रामायण प्रदर्शनी थी और जिसका मैं मतलब प्रधान था, तो वे आए, कहा धनुचंद जी आपके लिए एक सरप्राइज है, और वे चले गए। क्या सरप्राइज मुझे पता नहीं, लेकिन जब अंतिम सत्र हुआ मतलब समापन समारोह हुआ, उस समय विशेष अतिथि मान्य प्रमोद महाजन जी, वो भारत के मुख्य अतिथि और वो मंत्री थे। घोषणा हुई कि जिन लोगों ने रामायण के प्रचार प्रसार में सहयोग दिए हैं उनका सम्मानित किए गए। सबसे पहला नाम हुआ राजेंद्र अरुण जी का, मैंने कहा बधाई। फिर मैंने अपना नाम सुना तो कहा ये आपके लिए सरप्राइज है, मुझे आश्चर्य लगा। खैर इस प्रकार जब भी 2008 में 2015 में रामायण आयोजन सम्मेलन हुआ रामायण सेंटर में और अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रमों में वे हमेशा मुझे आमंत्रित करते थे और मुझे दो शब्द करने के लिए प्रेरित करते थे। उनका हम कृतज्ञ है, हिंदू समाज राजेंद्र अरुण जी का कृतज्ञ है। ये जो रामायण संतर है मैं समझता हूँ श्री राजेंद्र अरुण की तपस्या का कीर्ति स्तंभ है। हम उनके प्रति कृतज्ञ किस प्रकार इस आभार को प्रकट करेंगे, तो जैसे हम बोल सकते हैं कि वो भारतीय संस्कृति का मॉरिशस में एक राजदूत है। यही नहीं, मैं तो ये बोलूंगा निसंदेह उनका नाम मॉरिशस के इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा। एक अंतिम सुझाव ये है कि अक्सर हम ये देखते हैं कि जितने विद्यालय है वो राजनीतिज्ञ मतलब पॉलिटिशियन के नाम पर है। मैं सरकार से निवेदन करता हूं कि जो समाज सेवक है, साहित्यकार है, प्रसिद्ध कलाकार है, प्रसिद्ध धर्माचार्य है, उनके नाम पर भी किसी विद्यालय का नामकरण किया जाए। अभी अभी वो भाई गति जिस कुछ सुझाव दे रहे थे उसका मैं एकदम समर्थन करता हूँ और मैं सोचता हूँ कि अच्छा रहेगा कि अगर किसी विद्यालय का नाम राजेंद्र अरुण एसएसएस रहेगा या कोई विद्यालय हो तो हमारा हिंदू समाज गदगद होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत धन्यवाद चंद जी, मैं भी आपका समर्थन करता हूँ और मैं सोचता हूँ कि जितने लोग भी
मुझसे जुड़े हुए हैं आपसे सहमत होंगे और आज के इस कार्यक्रम के हैं। मैं आप सब की ओर से और रामायण सेंटर के सभी सदस्यों की ओर से मैं पूरे अरुण परिवार जो कि हैं डॉक्टर निशीत अरुण, उनके पुत्र अनुराग और अभिषेक और बहू एकता और डैनियल और पोती एवा आध्या, उन सब को हम सब की ओर से सहानुभूति प्रकट करता हूँ और हम उनको आश्वासन देते हैं कि गुरुजी जो कार्य उन्होंने शुरू किया था उस कार्य को आगे बढ़ाने में हम हमेशा ही उनके साथ जुड़े रहेंगे और उनका साथ देते रहेंगे। और मैं वोट ऑफ थैंक्स के लिए उनके सुपुत्र अनुराग जी से अनुरोध करूंगा कि वे अनुराग आप सबको मेरा सादर प्रणाम। मैं अपने पूरे परिवार एवं अपनी ओर से रामायण केंद्र और अनेक मॉरिशस के संस्थाओं के प्रति हृदय से आभार प्रकट करता हूँ जिन्होंने आज मेरे पूज्य पापा की पुण्य स्मृति में इस श्रद्धांजलि संध्या का आयोजन किया है। मैं पापा के उन सभी मित्रों एवं आत्मीय जनों के प्रति भी नतमस्तक हूँ जिन्होंने उनके प्रति अपने मन के भावों को अत्यंत स्नेह और सम्मान के साथ प्रकट किया, उनके साथ अपने अनुभवों को साक्षा किया। आप सबको सुनकर पापा के प्रति हमारा सम्मान, हमारी श्रद्धा, हमारा प्रेम और अधिक बढ़ गया। पापा के एक अच्छे लेखक, कवि, पत्रकार, मैनेजमेंट गुरु पेप्सी जैसे ग्लोबल ब्रांड के लिए, सामाजिक कार्यकर्ता और वक्ता तो थे ही, उससे भी बढ़कर वह बहुत अच्छे इंसान थे। उनका हृदय बहुत ही कोमल था, वे बहुत दयालु थे, उनका हृदय बिल्कुल बच्चों जैसा था। उन्होंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। यदि कोई उन्हें कभी कुछ कह भी देता तो वे अपने विट से हंसकर ऐसा उत्तर देते कि वह व्यक्ति उनका कायल हो जाता। दूसरों का भला करने में वे सदा आगे रहते थे। उनकी यही इच्छा होती थी कि उनसे कभी किसी का बुरा ना हो, इसलिए शायद उनका कोई दुश्मन नहीं है। उनकी एक अन्य बात जिस पर मुझे गर्व होता है वो यह कि उनकी कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं था। रामायण के जिन आदर्शों की वे बात करते थे उसे उन्होंने अपने जीवन में भी उतारा था। संबंध बनाने और उन्हें मेंटेन रखने में वे निपुण थे। एक पिता और दादू के रूप में उन्होंने अपने प्रेम से हम सबको जी भर कर नहलाया। हम जब भी कोई गलती करते तो वे डांटते नहीं थे, बल्कि किसी महापुरुष के जीवन की कोई घटना, कोई कथा सुना देते थे और उसका असर इतना कारगर होता था जितना शायद किसी डांट या सजा का नहीं हो सकता था। हम जब भी उनके साथ कार में कहीं जाते या घर में खाली समय बिताते, वे हमें रामायण, महाभारत, उपनिषद जैसे ग्रंथों और साथ ही स्वामी रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, शंकराचार्य जी, महर्षि अरविंद, रमन महर्षि आदि महापुरुषों के जीवन के अनेक प्रसंग सुनाया करते जिनका इनडायरेक्ट प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ा। स्वामी रामकृष्ण परमहंस और स्वामी विवेकानंद के जीवन की घटनाएं तो वे बात बात पर कोट किया करते थे। सदाचार और नैतिकता उनके रोम रोम में बसती थी। मैं अधिक क्या कहूं, वे मेरे पिता हैं। उनके हजारों यादों हमारे दिल दिमाग पर छाई हुई हैं। मैं पूरे अरुण परिवार, अपनी माँ,
आशु एकता डैनियल आद्या की ओर से एक बार फिर आप सबके स्नेह के लिए आभार प्रकट करता हूं। आप सबने अपना इतना बहुमूल्य समय इस श्रद्धांजलि के लिए निकाला, मैं आप सबको धन्यवाद देता हूं और यही चाहता हूं कि आप सब यह स्नेह हमारे प्रति, खासकर हमारे माताश्री के प्रति, इसी प्रकार बनाए रखें। हमारे पूरे परिवार को आपके सपोर्ट, आपके मार्गदर्शन की बहुत आवश्यकता है। आप सबको मेरा बहुत बहुत प्रणाम। ओम शांति शांति शांति। बहुत बहुत धन्यवाद अनुराग जी, और निसंदेह हम सब लोग आपके साथ हैं, आपके परिवार के साथ हैं, और आज के इस कार्यक्रम के अंत तक आ चुके हैं। मैं आचार्य राकेश पांडे जी से निवेदन करूंगा कि वे शांति पाठ करके आज के इस कार्यक्रम को संपन्न करें, और आप सब लोग हमसे हमारे साथ जुड़े रहे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और आशा करते हैं कि आगे भी आप सबका सहयोग मिलता रहेगा और रामायण सेंटर का काम जो है हम आगे बढ़ाते रहेंगे। आचार्य जी, आचार्य जी शांति पाठ के लिए। आप सभी को सादर जय श्री राम, प्रणाम। मैं आचार्य राकेश पांडे मॉरिशस, आज पूज्य बैकुंठवासी श्री राजेंद्र अरुण गुरु जी के श्रद्धांजलि सभा में शांति पाठ के लिए उपस्थित हुआ हूँ। हमारी तरफ से भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। आइए हम सभी मिलकर के शांति पाठ करें और कार्यक्रम का समापन करें। हरि ओम, ओम द्यौः शांतिरंतरिक्ष गुं शांतिः पृथ्वी शांतिरापः शांतिरोकधयः शांतिः वनस्पतयः शांतिर्विश्वे देवाः शांति ब्रह्म शांतिः सर्वगुं शांतिः शांतिरेव शांतिः क्षमा शांतिरेधि। ओम शांतिः शांतिः सुशांतिर्भवतु सर्वारिष्ट शांतिर्भवतु। आप सभी को सादर जय श्री राम, सबको प्रणाम।